Yeah, is it visible, guys? Yes. Great. So, guys, I am Manas, and as sir mentioned, I am more into fashion photography. That's my main interest and my bread and butter as well. Though I have been doing travel photography for around 8 to 10 years now. And I have, like, after completing my diploma over here, I opened a company called Pinlight Studio. And then we have different kind of specializations with us. And over India, we have around 50 plus photographers working in our team with the different specializations. Speaking of personally of myself, I am more into fashion photography. I shoot for all the designers and brands like Manyavar, Ritu Kumar, Lalit Dalmia, Rosie Ahluwalia, basically top notch fashion industry of India, which includes almost all top fashion designers and brands of India. Apart from that, I have been doing shoots of various celebrities, Juvin Nautiyal, Sara Khan, Ashmit Patel, Mugdha Godse, Gautam Gambhir, Rahul Dev, and many, many more. And above all, I am the official photographer for Sapna Chaudhary. I am sure you must have heard the name. So all the shoots that are being conducted in the Delhi that are conducted by me only. And so this is the celebrity section. Moreover, here is my fashion shows work. You guys can have a look. These are all the top-notch fashion shows of India. Last year, there was this survey conducted which showed that how many companies are the official photographers of various fashion shows. And proudly, I can say that I was the official photographer for maximum number of fashion shows that were conducted post-COVID. And in North India, I can guarantee that in 90% of the fashion shows, speaking of Rajasthan Couture Week to your Northeast India Fashion Week, which happens in Guwahati, and then Uttarakhand, and basically almost all top fashion shows of India, India Designer Show, India Cult Lifestyle Fashion Week, I am the official photographer for them. Moreover, I am into fashion shoots as well, the portfolio shoots and stuff. So here are some glimpses of my personal shoots. Lovely. I've been doing a lot of calendar shoots these days for various production houses who are into fashion field and top fashion organizers and everything. One thing that I would like to say is what I always believed was the name that I have achieved is not just because of my work skill, but because of completing any assigned task with more than 100% devotion. So I believe your work skill is definitely one, it is important, but your dedication and your devotion is more important towards the genre that you want to pursue your career in. So from the very beginning of my career, I decided it ki mereko photographer nahi mereko photographer hi banna hai. So jab ye wala jazba aa jayega ki ha, photography is not just an option for you, but photography is your lifeline and you want to be a photographer on either photographer or filmmaker or whatever. So I'm sure you will do wonders in life. And lastly, I just say I always I want to be the photographer. मतलब हाँ अपना 40, 50 या फिर 20, 30, 50 जितनी models के साथ shoots कर लिए, अपने personal shoots कर लिए इन सब में, इन सब चीजों से I believed कि इन सब चीजों से इतना कुछ फायदा नहीं है. Rather I wanted to create a name in the industry. So there is always a difference between a photographer who has just purchased a camera and is doing photography and a proper learned photographer. I'm sure you'll understand the difference better during the webinar. Thank you so much. Over to you, Kirpal. Sir, एक question था. Yes, Aditya. Sir, ये सब beginner जो अभी photography start करते हैं, पहले उनको तो basic knowledge के लिए provide करते हैं कि आप basic knowledge ले लीजिए. Then उसके बाद sir. I'm sorry to interrupt, but it's better if we just, if four of us just give our introduction and then we'll open to questions. Will is it okay? If anything comes up, you can just note it down and then after the introduction session, we'll just open the rounds to the questions. I appreciate your patience till then. Thank you. So, hi guys. Mera naam Kirpal hai. I'll do fashion, food, product, and wedding. The voice is not clear. So मेरी स्क्रीन शेयर हो रही है गाइस? हाँ. यस सर, यस सर. तो ये मेरा वेडिंग्स का काम है.
This is food for, and these are some slides. क्लियर नहीं आ रहा सर अभी भी नहीं आ रहा आई कैन सी यस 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 अब सही है अब सही है सर ज़ूमिंग बहुत ज्यादा है सर तो इसलिए फोटो से क्लियर नहीं आ रही सर ओके ओके दिस दिस इज इट अब सही है सर बहुत ज्यादा ज़ूम इन थे सब चीज अब ठीक है यस सर हाँ अब सही सर यस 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 सो ये दिस ऑल आर फोटोग्राफ्स आई सिलेक्टेड और ये वेडिंग्स की फोटोज हैं दो मैंने सिलेक्ट करी हैं जस्ट थोड़ा टाइम कम था एंड दिस इज अ फूड फोटोग्राफी जो मैं कभी कभी करता हूँ एंड ये प्रोडक्ट है एंड दिस इज फैशन सो ओके ओके सो मैं दिल्ली NCR में ही वर्क करता हूँ लाइक फैशन वगैरह जो भी फूड वगैरह यहाँ पे रहता है और आई एम फ्रॉम उत्तराखंड या दैट्स इट सो नाउ आई गेस जतिन कैन स्टार्ट हेलो एवरीवन आई एम जतिन एंड आई ओन अ प्रोडक्शन हाउस व्हिच इज स्पेशलाइज्ड इन डॉक्यूमेंटरी वेडिंग्स आई शो यू सम ऑफ माय फोटोज जस्ट Can you see yes. So what I do is I don't just capture weddings like a normal photographer. I mostly concentrate on the emotions which are going on there. Like in a wedding, you will find people laughing, crying, and every sort random of emotion click. You will find there. This is random click. These are some kind of like, these are recent ones which I took last month. Apart from wedding, I also do some documentaries which I'm also going for Barsana and like you guys must be familiar with Holi in Barsana and Braj ki Holi. Yes. So I'm going there tomorrow as well for personal projects. These are some of travel I Yeah, that's it. Let's start the questionnaire, I guess. Anchit, can you take over now? Okay. So guys, yeah. We saw what all of us do here, and we all are doing some different kind of work in our respective fields. So the first question that everyone has in their minds is how to make photography as a career, right? Yeah. Because there's ample of photographers everywhere and price cutting har jagah hoti hai koi na koi mil hi jayega jo tumhe undercut karega so how to make your worth and how to be a good photographer filmmaker whatever you want to be so first thing that you need to have is passion towards that thing photography is something that is very very passionate requires all of your time like if you ask any of the people on the judging on the dais today ask them how passionate they are about their photography how hardworking they are when they are on a shoot. Like if I give you my example, if I'm on a set, recently me and Manas, we both did a shoot for BSF. We've covered almost all the Western front of the BSF.
So we know on any good day, I take the shoot from 12 hours to 18 hours. And if you're a professional, you can't say no, yaar mere se nahi ho payega, it's too much. If the schedule is for 28 hours, you do it for 28 hours. That is where your passion comes into play. If you are passionate about that thing, only then you'll first start to understand that thing and you'll start to learn that thing that you really want to be. So as a career, if you want to choose, first of all, you need to understand what you're good at, what you want to do, what is your genre, where is the place where your mind can click. That is the kind of things that you need to be clear of before you make yourself a professional. Apart from that, like if I tell you about myself, I did my diploma in 2018 and for the next 3 years, I was shooting wildlife. And when I say shooting wildlife, I don't mean to say I was being paid for anything. I was putting in money from my own pockets and I was shooting the entire thing. Every species of Delhi NCR has been shot by me on my own money. But what happened was I met this guy. He wanted to shoot in Basai. So he contacted me. Me and my friend, we took him around. We helped him finish his film. Later, then he asked me to join for Discovery. He was a producer for Discovery. So that is how I got my break. So I had a three-year struggle period. I did everything that I could, but the most important thing that had to be done was putting your work out. Because if the people don't know what you're doing, then there's no point of doing anything. You feel me? So I was putting my work out and I was working in the field religiously. Whether I was getting paid or not paid, I was working religiously. I was spending my money for the equipment, for batteries, for drone. I bought a drone without any knowledge whether I'll be getting any money for it. But things work out. So you need to be very passionate in your work. Okay, this is exactly like how Manas said, ki mujhe photographer hi banna hai. So you need to have that kind of attitude ki yaar mujhe yahi karna hai, main yahi karunga. No matter how much the world pushes me down, main yahi karunga. And I'll be successful in it. You need to have that confidence also in you ki I'll be successful in it. 115 loge. माइक बंद करो। बैकग्राउंड म्यूजिक आ रहा है, साउंड आ रहा है। कौन है अपना आतिफ असलम? बंद करो। ओके, सो अगेन एज अ करियर इट इज वेरी नाइस, इट इज एक्सट्रीमली चैलेंजिंग, येट इट इज फन इफ यू अंडरस्टैंड एंड यू लव द प्रोसेस ऑफ इट। लाइक जब हम लोग शूट कर रहे थे, हम लोग, मैं और मानस, हम लोग स्नो में शूट कर रहे थे। वी वर स्टक इन स्नो अप टू अवर वेस्ट with wet shoes for 1.5 hours. We couldn't move, we couldn't do anything. But the only thing that was driving us was our passion. Ki yaar ye shot yahi se chahiye, yahi foreground chahiye, yahi colors chahiye. So you need to get into hardships to understand what you like and what you don't like. Feel me? Any questions up till now? Actually sir, hota kya na sir ki hum log itni sare पैशंस देखते हैं, लोगों के अंदर इतना मोटिवेशन देखते हैं फोटोग्राफी को लेके, तो खुद कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमने जैसे सर कभी वेडिंग पे जाते हैं तो वेडिंग शूट्स करते हैं, कभी फॉरेस्ट चले गए तो वाइल्ड शूट्स करते हैं, तो सर इससे कंफ्यूजिंग हो जाता है ना कि हम खुद डिसाइड नहीं कर पाते कि हमको किस पैशन में जाना चाहिए, क्योंकि कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा परफेक्ट दिखती कि हाँ हम ये परफेक्ट कर लेते हैं, पर कुछ चीज़ें ये होती है, तो ये सर आपको गाइड करना पड़ेगा कि कैसे क्या चीज अच्छी है कौन सी नहीं, क्योंकि आई नो वेरी वेल कि मेरा किस चीज में अच्छा, जैसे मुझे सब फैशन और वेडिंग में बहुत इंटरेस्ट है। ओके सर, तो मैं, मेरी ये है कि मैं एक्चुअली मैं मॉडलिंग करता हूँ सर, तो फैशन में तो ऑलरेडी इंटरेस्ट होगा ही सर, तो इसलिए मैं वेडिंग में करना चाहता हूँ, क्योंकि जो इमोशंस होते हैं, जो क्रिएटिविटी होती है, जो रैंडम क्लिक्स होते हैं ना, जो सर अचानक से जो इमोशंस वाले फीलिंग्स वाले क्लिक्स जो शूट किए जाते हैं वो सर वेडिंग्स में मिलते हैं और फैशन में नहीं मिलते सर, तो करियर भी अच्छा है दोनों चीज में सर, दोनों फील्ड में करियर अच्छा है। अगर फ्रीलांस वर्क करते हैं तो आपके लिए दोनों बेनिफिट होता है कि आपको दोनों चीज में वर्क मिल सकता है। फैशन फैशन में ये होता है सर कि हमको प्रोजेक्ट मिलते हैं और दोनों चीज में बेनिफिट ये होता है, जैसे वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर होता है कि आपको चलो ठीक है आप वर्क कर रहे हैं बट एक उसका एक लेवल बहुत हाई होता है, तो उस तक पहुंचने में बहुत टाइम लगता है,
वेडिंग है और फैशन है, तो अगर मेरी क्रिएटिविटी अच्छी होगी तो सर मुझे लोग पहचानेंगे भी, लोग जानेंगे भी। ब्रो देख, टाइम और मेहनत सब में लगेगी, मैं ये नहीं बोलूंगा कि वाइल्ड लाइफ में ज्यादा मेहनत है या फैशन में कम मेहनत है, मेहनत सब में लगती है। यस, बट वी विल कम टू योर पॉइंट, डोंट वरी, वी विल कम टू योर पॉइंट। आई थिंक जतिन हैज समथिंग टू से। या सो हाउ टू मेक करियर आउट ऑफ फोटोग्राफी, द मेन जो मेन प्रॉब्लम रहती है हर एक के मन में कि कैसे करे कैसे, लाइक यू हैव पैशन, अब इसमें से कमाए कैसे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल गेट प्रॉपर टेक्निकल नॉलेज अबाउट फोटोग्राफी एंड लाइटिंग गेयर। लाइक अगर मैं अपना एग्जांपल दूँ, जब मैं डीएसपी से ग्रेजुएट होकर निकला तो आई वाज डायरेक्टली हायर्ड बाय अ प्रोडक्शन हाउस एज एन इंटर्न, एंड आफ्टर दैट आई थिंक 1 year और 2 year आई ओपन माई ओन प्रोडक्शन हाउस, बिकॉज एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम आई हैड अ लॉट ऑफ टेक्निकल नॉलेज अबाउट एवरीथिंग, whether it be gear, lighting equipment, anything. You ask me any technical boundary or you can say problem and I can get you a solution ki how to overcome it. That make a lot of things easier. Uske baad thing jo cheez kami reh gayi thi wo thi experience ki, which I get as my Ankit said. Yes, ki with experience and patience ke saath you have to give it time. As you give it time and you have proper knowledge, you will eventually climb the rock. Any questions till now related to anything like wedding photography or anything? Hello. Yes. और एक क्वेश्चन है, जैसे कि वो आप इंट्रो दे रहे थे, एक्चुअली उसमें मेरा ये नेट सही नहीं चल रहा था तो आई कुडंट हियर द नेम, पर किसी ने बोला था कि 90% जो फैशन है मैगजीन्स हैं वो कवर कर रहे हैं, आप में से किसी एक ने बोला था? मैंने कहा था वो मानस यू कैन टेक सर, मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि कॉम्पिटिशन तो एक अच्छी चीज है, लेकिन जैसे आप ऑलरेडी आप ही सारा काम कर रहे हैं तो हमारे लिए क्या अपॉर्चुनिटी रहेगी फ्यूचर में? मतलब ये नहीं कि मतलब आपको चैलेंज देना है कुछ देना आगे, ठीक है आप प्लेस में काम करो, लेकिन आपने बोला कि आप कोई मार्केट आप ही कवर करके एक तरह से बैठे, तो हमारे लिए क्या हम तो बच्चों की तरह ज्वाइन करेंगे, सीखेंगे छोटी छोटी चीजें सीखेंगे, तो सेम जॉनरा में हमारे लिए आई मीन पहले से थोड़ा सा डिमोटिवेशन आ जाता है कि एक पहले ही प्रोफेशनल बंदा बैठा हुआ है, उस तरह मार्केट में जानते भी हैं, एंड इफ दे हैव टू गेट सम वर्क डन दे विल डेफिनेटली अप्रोच दिस गाय, सो हाउ so basically like how should a beginner or someone who is getting started wo apne aap ko kaise apna profile kaise kare aur kaise approach kare, ya kya shuru mein use kaam karna padta hai kisi ke sath mein, matlab wo to hai hi, experience mil jaye to better hota hai, but how to go about it, like main aap se matlab directly question puch raha hu ki Manas sir agar mere ko aapko competition dena hai ya aapke level pe matlab match karna hai 40-50% step तो वो क्या प्रोसेस रहता है, और आपने कैसे अपना शुरू में आपने काम किया था किसी के साथ या फिर गेट इट? इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन और बहुत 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 आई मीन इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग, सो देयर आर 3 डिफरेंट पॉइंट्स दैट आई वुड लाइक टू शेयर टू दिस आंसर। फर्स्ट, मैं जिस लेवल पे काम कर रहा हूँ वो मेरी क्लाइंटेल ही पूरी अलग है। आई वर्क फॉर टॉप फैशन शोज ऑफ द कंट्री, और आई एम सॉरी बट जो भी अभी बिगनिंग लेवल पे स्टार्ट करेगा वो अभी सीधा एकदम से FDCI या Lakme या इंडिया डिजाइनर शो इन लोगों को टारगेट नहीं कर सकता। दिस इज नॉट जस्ट फैशन, अगर मैं लेट्स से मैं डॉक्यूमेंट्री में हूँ, मेरा टारगेट होगा हाँ कि मैं डिस्कवरी और नैट जियो के लिए काम करूँ, बट डिस्कवरी एंड नैट जियो कैन नॉट बी माई फर्स्ट गोल। सिमिलरली प्रोडक्ट्स में हूँ, मेरा टारगेट होगा कि मेरे को अरमानी हायर करे, मेरे को लुई विटों हायर करे, बट दैट कैन नॉट बी माई फर्स्ट गोल। So what you will have to do is, you will have to study the market, study what fashion weeks are coming, study what is happening in the fashion shows industry, and then decide ki mere targets kis level ke honge. Mera 2 mahine ka ye target hoga ki mujhe ye fashion show cover karna hai, mera 6 mahine ka ye target hoga ki mere ko ye cheez cover karni hai, mere 2 saal ka target ye hoga. जब मैंने स्टार्ट किया था मेरे पास अपना आगे का 10 साल का प्लान पूरा रेडी था, एंड ट्रस्ट मी अगर मैं कह रहा हूँ मेरा रेडी था तो वो लिटरली रेडी था आगे 10 साल का, एंड इसीलिए मैं वो अपने 10 साल के टारगेट्स अपने 5 साल के अंदर ही अचीव कर पाया।
people these days don't have their vision properly. Ek to sapne bolna chodo ki haan mere ko ye sapna karna hai. Start using the terms targets and goals. Ki mera ye target hai. To abhi is stage pe aapke jo targets honge, wo ekdam se India ka top fashion show nahi hoga. To you will have to start from a beginner level. Pehli cheez ye. Second point, if you seriously feel like ki haan mere ko isi industry mein aage jana hai, so I am not the only one who is the official photographer. I am the one who is the official photographer, but maine jaisa kaha ki mere andar 50 se 52 logon ki abhi team hai jo mere sath kaam karti hai. To wahan you guys can work under all these big production houses who are in the fashion industry. To main to I am just the MD of my production house, but mere andar jo 50 log hain, aap us team mein aake kaam kar sakte ho if you are so passionate. But isi mein ek clause aata hai ki you will have to be passionate and you will have to be passionate. Kyunki kaam to is secondary. Kaam to aap seekh jaoge dheere dheere saath mein over the experience. To wo cheez nahi hoti ki haan aapka kaam achcha nahi hai to main nahi rakhunga aapko. I just want to see your passionate, how devoted you are towards the work. Dusri cheez ye ki aap kisi ke under kaam kar sakte ho. And third cheez ki agar aise ab now third point is it may sound very rude but it is the harsh reality. Jab main industry mein aaya tha, mere se bhi upar 10 log the. उनसे भी ऊपर 10 लोग और होंगे पहले से. आप आ रहे हो, आपसे भी ऊपर 10 लोग हैं. तो अपनी मार्केट में तो पोजीशन बनानी पड़ेगी. ये क्यों सोच रहे हो, डिमोटिवेट क्यों होना इस चीज से कि अरे यार पहले ये बंदा 90% मार्केट लेके बैठा हुआ है तो हम क्या करेंगे. यही तो असली एक मोटिवेशन है, यही तो एक चैलेंज है ब्रो कि ये अगर बैठा हुआ है तो मैं क्यों नहीं बैठ सकता. अगर इसने सारे फैशन शोज को कैप्चर कर लिया एक साल के अंदर तो ठीक है, मैं क्यों नहीं 6 महीने के अंदर कर सकता. अपने टारगेट्स बनाओ, ये मत सोचो कि हाँ ये बैठा हुआ है तो मैं वो चीज नहीं कर सकता. लिसन टू दी लीडर्स कि उन्होंने कैसे किया. अब मैं अगर बताऊं अपने फैशन की जर्नी, मैंने वेट नहीं किया किसी ऑर्गेनाइजर को मुझे कांटेक्ट करने का. एंड ट्रस्ट मी, इंडस्ट्री इज फुल ऑफ फोटोग्राफर्स. किसी ऑर्गेनाइजर को फर्क भी नहीं पड़ता, कोई जानता भी नहीं था कि मानस नाम का कोई फोटोग्राफर है भी. मैंने 100 लोगों को भेजा अपना पोर्टफोलियो. आपको अपना पोर्टफोलियो इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग विच यू विल हैव टू मेक इट रेडी. कि मैं चलो ठीक है, आज ये नीरज आपका क्वेश्चन था राइट. जी सर जी. मैं एज एन मैं एक क्लाइंट हूं और मैं नीरज को आपको आज 1 लाख का एक काम दे रहा हूं, लेकिन मेरे को आपका पहले पोर्टफोलियो देखना है. मैं अभी ये दे रहा हूं आपको, लेकिन पोर्टफोलियो इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. तो अपना पोर्टफोलियो बनाओ, रेडी रखो एंड सेंड इट टू द वेरियस क्लाइंट्स. कोई क्लाइंट आपको आगे से कॉन्टैक्ट नहीं करेगा कि हाँ इस गली में इस जगह पे वो एक नीरज नाम से फोटोग्राफर है. यू विल हैव टू योरसेल्फ गियर अप योर गेम कि हाँ मेरे को आगे से क्लाइंट्स के पास जाना पड़ेगा. मेक योर वर्क, मेक योर मार्क इन द मार्केट एंड स्लोली यू विल अचीव ग्रेटर हाइट्स. आई एम श्योर, आई गेस थोड़ा बहुत आंसर हुआ होगा आपका क्वेश्चन. नहीं सर, सही बोला. कुएं को प्यासे के पास कभी आते हुए मैंने नहीं देखा. प्यासे को ही जाना पड़ता है. सर एक छोटा सा और सवाल इसी में एड ऑन था कि जैसे कि मैं फॉर एग्जांपल मैं अपनी बात करूं, अगर मेरे पास 1 ईयर नहीं है क्योंकि मुझे 2-3 महीने ट्रैवल करना होता है योगा सिखाने के लिए, तो साथ में मैं सीखना भी चाहता हूं, नो डाउट मैं पैशनेट भी हूं सीखने के लिए, बट मैं 1 साल का डिप्लोमा नहीं करना चाहता. तो इसमें ऐसा हो सकता है कि मैं बेसिक सीख लूं और कुछ जॉनरास का, तो वो वुड दैट हेल्प और मेरे डिसएडवांटेज रहेगी. जैसे कि मुझे फॉर एग्जाम्पल फूड फोटोग्राफी है या फिर एक जनरलिज्म का भी कुछ है, इसमें 3 महीने का रहेगा, 2 महीने की ट्रेनिंग. कैन आई स्किप दैट और इज इट अ बंडल, लाइक मेरे को पूरे उसके लिए जाना पड़ेगा. I would say Kirpal is the right person for things. So I think Kirpal should answer this question ki why 1 year diploma or anything like that. Kirpal, over to you. So basically why 1 year diploma? क्योंकि बहुत सारे students होते हैं जिनका वो रहता है कि हमें सिर्फ fashion सीखना है, या basic करूँगा फिर fashion कर लूँगा, या फिर basic करूँगा product कर लूँगा. Sort of thing, सबके माइंड में रहता है कि क्यों मेरा मतलब इंटरेस्ट है तो मैं क्यों अपना 1 साल बर्बाद करूं. सो बेसिकली मैं इसलिए प्रिफर बोलूंगा सबको कि 1 ईयर डिप्लोमा करो, क्योंकि आपका जो फोटोग्राफी में सब चीज इंक्लूडेड है, जैसे फैशन कोई करता है, चाहे कोई भले से प्रोडक्ट करे चाहे स्ट्रीट करे, हर चीज इंटरकनेक्टेड है एक तरीके से. जैसे आप क्या कहते हैं बेसिक्स करते हो, बेसिक्स के साथ साथ आप कॉम्पोजिशन वगैरह ये सीखते हो, ठीक है, और साथ साथ आप नेचुरल लाइटिंग के साथ हैंडल करते हो. आप जैसे स्ट्रीट सीखते हो, स्ट्रीट सबसे इंपॉर्टेंट है बेसिकली. आप कोई भी फोटोग्राफी स्टार्ट करो, आप किसी भी इंस्टीट्यूट वगैरह से करो, तो आपका बेसिक्स में सबसे पहले आपको बाहर भेजेंगे कि चलो जाओ अपना कॉम्पोजिशन ठीक कर कर आओ, आज का ये टारगेट है ये करो. सो बेसिकली इंपॉर्टेंट इज लाइक कि आपका कॉम्पोजिशन स्टार्ट कराना, कॉम्पोजिशन में कैसे आपको अच्छे से उसको क्या कहते हैं
स्ट्रॉन्ग होना है कॉम्पोजिशन में, फिर देन आपका क्या कहते हैं साथ साथ में जैसे फोटोजर्नलिज्म हो गया आपका नेक्स्ट कोर्स लाइक फोटोजर्नलिज्म फोटोग्राफी डॉक्यूमेंटेशन वगैरह, तो उसमें ये भी रहता है एक टॉपिक रहता है कि क्या कहते हैं एनवायरमेंटल पोर्ट्रेट्स, ठीक है। आप यही चीज़ आप अपने फैशन में देखोगे, फैशन अवार्ड विनिंग वाला जो फोटोज वगैरह रहते हैं काफ़ी सारे, जस्ट लाइक आफ्टर तरुण खिलवाल वगैरह की फोटोज देखो, उसमें भी काफ़ी सॉर्ट ऑफ फोटोजर्नलिज्म वाला ही वो रहता है, क्या कहते हैं कि इन्वायरमेंटल पोर्ट्रेट कैसे लिया जाए, आपका उसमें कॉम्पोजिशन रहता है जो आपको सब जगह सिखाया जाएगा अच्छे तरीके से, ठीक है। और सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग की मूड क्रिएट कराना, सब चीज़ें इम्पॉर्टेंट, ठीक है। आप वेडिंग कर रहे हो तो वेडिंग में भी हर चीज़ मोशंस हो गए कि आप इमोशंस कैसे अच्छे से कैप्चर करना सीखोगे उसे, ठीक है। बट आप साथ साथ उसके साथ एक स्टोरी टेलिंग और आपका फ्रेम एक कॉम्पोजिशन अच्छा होना चाहिए, ठीक है। अगर आप एक ही जॉनर पे लेके चलोगे, ठीक है मेरे को आज प्रोडक्ट सीखा, ठीक है, तो अब डीएसपी आप आते हो, डीएसपी में आपने बेसिक्स स्टार्ट किए, फिर देन आपने फूड फोटोग्राफी सीखी या प्रोडक्ट फोटोग्राफी सीखी, ठीक है। तो एक फोटोग्राफर फूड फोटोग्राफी ए टू जेड पढ़ाएगा, ठीक है, आप कैसे प्लेस कर सकते हो, क्या चीज़ और अच्छी कर सकते हो, कॉम्पोजिशन कैसे और अच्छे से कर सकते हो, और लाइटिंग में क्या और अच्छे तरीके से कर सकते हो, ठीक है। हल्का फुल्का नेचुरल भी सिखाएगा, बट अगर आप क्या कहते हैं डिप्लोमा लेते हो, देन आपने नेचुरल लाइटिंग कहाँ सीख ली, आपने स्ट्रीट में सीख ली जो आपने बेसिक किया, ठीक है, आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो कि आपको कैसे करना है, ठीक है। फिर देन आप फूड फोटोग्राफी कर रहे हो, आप टीचर के पास आए, थोड़ा बहुत मेरे को डिफिकल्टीज हो रही हैं कि इसमें कैसे नेचुरल लाइट से और अच्छा ले रहा है, देन वो आपको बताएंगे इसमें रिफ्लेक्टर यूज़ करो, मिरर यूज़ करो एज अ रिफ्लेक्टर, अगर हार्श लाइट चाहिए, हार्श हाईलाइट चाहिए आपको ये सब दिखाने के लिए, तो ये सब बेसिक चीज़ है। आप जितना अच्छे से डिप्लोमा करोगे, सीखोगे उस सारे जॉनरा को, तो आपका और अच्छा स्टोरी टेलिंग आएगा आपको सीखने में कि हाँ कि और क्या इनपुट्स मैं फोटोजर्नलिज्म से निकाल के फैशन में क्या डाल सकता हूँ, फूड में क्या डाल सकता हूँ। जैसे एक फूड फोटोग्राफी होगी सॉर्ट ऑफ, आजकल क्या करते हैं फूड फोटोग्राफी में, एक डिश का फोटो लिया और डाल दिया, बेसिकली यही करते हैं, कटआउट वगैरह कहीं पर भी देखोगे, बट आप उसमें अपना क्या कहते हैं कुछ स्टोरी टेलिंग बता सकते हो कि द मेकिंग क्या कहते हैं थोड़े उसके अच्छे से वो बता दिए कि इसमें क्या क्या डलता है, वो साइड में आपने रखे हुए हैं सॉर्ट ऑफ थिंग्स, और अपना क्या कहते हैं किसी और चीज़ में, तो ये सब चीज़ें हैं कि आप एक दूसरे से कैसे कनेक्टेड वगैरह रख के आप अपनी एक फ़ोटो को एक अच्छे से स्टोरी बता सकते हो, तो यही सब चीज़ें आपको लेके चलती है एक अच्छा फोटोग्राफर बनाने के लिए। और ये एक साल का जो डिप्लोमा है ये आपका सिर्फ लर्निंग है कि आप कितने अच्छे से लर्न कर रहे हो, कितनी बार फेल हुए इन सब फोटोज़ के टाइम पे, आपने कितनी बार फोटोज़ लिए, भले से एक फ़ोटो को लेने का आपको दो दिन लगे, बट उसके बाद दो दिन बाद भी वो अच्छी निकल कर आती है, टीचर रिव्यू करता है कि हाँ इसमें ये गलतियाँ हैं, तो इट्स सॉर्ट ऑफ लाइक कि हाँ मैंने जो अपना एक्चुअल इमेज देखा था तो उसमें ये सब प्रॉब्लम्स हैं, तो वो सब ये सब रिव्यू होगा, देन अच्छे से आपको पता चलेगा कि हाँ और क्या मैं इसमें इनपुट डाल सकता हूँ अपने। तो या one other thing that I would like to add on this, yeah, is it is not compulsory ki what you have in mind is what you will end up with, yeah, in the sense I've had friends in my batch jo fashion mein interested the magar aaj wo food mein expert hai, ha, you know koi portraits mein bahut acha tha magar aaj wo photojournalism kar raha hai, so once you get your hands on things you will try and understand ki kya karna hai aur kya nahi karna hai. Like for myself, मेरे को भी वाइल्ड लाइफ हमेशा से पसंद था, आई ऑलवेज वॉन्टेड टू गेट इन टू वाइल्ड लाइफ, बट आई स्टिल ट्राइड माई हैंड्स ऑन फैशन एंड फूड, मेरे को मेरे से नहीं हो पाया, आई गेव लाइक 2-3 months टू एवरी थिंग, मेरे से नहीं हो पाया, आफ्टर दैट आई स्विच टू इट, सो इट्स नॉट लाइक कि मैं सिर्फ ये कर लूंगा और इससे मेरा काम हो जाएगा, बिकॉज इन टूडेज वर्ल्ड ब्रो एक चीज से किसी का सस्टेनेंस नहीं होगा, यू हैव टू बी अ जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स, यू कांट से कि मैं सिर्फ फूड शूट कर रहा हूँ, अगर तू सिर्फ फूड शूट कर रहा है तो देखो कम से कम 10 से 12 साल सिर्फ फूड शूट करना पड़ेगा छोटे बजट पे, ओनली देन यू कैन एलिवेट योरसेल्फ टू द नेक्स्ट लेवल। देयर इज अ वेरी क्लियर डिफरेंस बिटवीन स्मॉल टाइम फोटोग्राफर्स एंड बिग टाइम फोटोग्राफर्स, टू मेक दैट जंप इज वेयर योर पैशन एंड योर डेडिकेशन कम्स इन। स्मॉल टाइम फोटोग्राफर्स से तुम पूरी लाइफ अपनी जी लोगे, बट यू वॉन्ट एंजॉय दैट लाइफ बिकॉज दैट विल बी अ स्ट्रेसफुल फोटोग्राफर लाइफ। If you want to be a big time star photographer, then you have to be passionate. Passionate अपन word हर बार use करते हैं, सभी use कर रहे हैं हम लोग, because that is what has to be the most important thing. Second चीज is dedication. Like, for example, एक particular shot था मैंने last year लिया था, I took 5 nights to take that shot.
The only reason I took that time out is because I wanted exactly that shot. चाहे मेरे को मच्छर काट रहे हैं, चाहे कीड़े बाल में घुस रहे हैं, I couldn't care less. So learning everything is very important because you don't know तुम्हें क्या बाद में पसंद आ जाए. You understand? Like I'm sure तुम में से कोई होंगे जिसने कभी portraits try नहीं किए होंगे studio में, या किसी ने कभी ढंग से stylized food नहीं try किया होगा, photo journalism नहीं try किया होगा. तो it's everything is great fun to learn. After you've learnt everything, only then you should make your choice. कि okay, मैं सिर्फ यही करूँगा. हाथ अपना हर चीज़ में मारने का भाई. Adding to this, I believe कि of course this is very important and जैसे अंचित ने बताया, he himself is a good example कि हाँ wildlife में interest था, but obviously he had to take some other projects. सिमिलर हम सब लोग, आई एम श्योर जितने भी आप जो आज की तारीख में इंडस्ट्री के टॉप फोटोग्राफर्स हैं, आप किसी से भी बात करोगे, हूएवर इज टॉप एंड टॉप फोटोग्राफर इन वाइल्ड लाइफ और फूड और फैशन और डॉक्यूमेंट्रीज और एनीथिंग, आई कैन गारंटी कि उन्होंने अपने स्ट्रगल के डेज में सब कुछ किया होगा. तो जो अंचित ने बात कही एडिंग ऑन टू दैट कि वो बिल्कुल सही बात है कि यू कैन नॉट सस्टेन योर लाइवलीहुड विद जस्ट वन जॉनरा अनलेस एंड अंटिल यू आर एट दैट लेवल कि अब बस नाउ आई एम इन द कमांडिंग स्टेट. I can sustain my life, I can sustain my expenses, I can take care of everything and now I am in commanding stage ki theek hai mere paas koi shoot aa raha hai mere ko farak nahi padta main karunga to sirf yahi cheez karunga. But us level ko achieve karne ke liye you will have to work your days and nights off and on those projects jo aapko bilkul bhi interest nahi dete hain but still you will have to do it. मेरे को आई ऑलवेज वॉन्टेड टू बी अ ट्रैवल फोटोग्राफर एंड टचवुड आई बिलोंग फ्रॉम अ वेल ऑफ फैमिली एंड करेंटली इट्स माई थर्ड पासपोर्ट. So that's the how much globe I have covered already. But still, there comes a time when you feel like ki ab main kab tak apni jeb se hi paisa laga ke travel karta rahunga. So for that, I had to take up fashion. And this is one more thing which I feel ki why people switch their different genres. आज आपको आपको इंटरेस्ट है, लेट्स से किसी को एक एक्स को इंटरेस्ट है कि मेरे को सिर्फ और सिर्फ फूड में ही इंटरेस्ट है, बट कल को उसे प्रोडक्ट में ज़्यादा काम मिलने लग जाएगा, तो क्या वो करना बंद कर देगा? वो अपने आप उस जॉनरा में थोड़ा सा एक टुवर्ड्स प्रो हो जाएगा जिस जॉनरा में उसे ज्यादा काम मिलेगा. सो आई गेस दिस क्वेश्चन वाज आंसर्ड कि व्हाई यू चूज अ डिप्लोमा एंड नाउ कमिंग टू द पॉइंट कि व्हाई डीएसपी. आई मीन डिप्लोमा कोर्सेज और भी बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स ऑफर कर रहे हैं, तो फिर डीएसपी से ही क्यों करें? दिस इज समथिंग विच आई सीरियसली डोंट हैव एनी क्लियर कट आंसर टू दिस. आई जस्ट वॉन्ट टू शेयर माई पर्सनल एक्सपीरियंस, माई पर्सनल 3-year-old, 4-year-old मानस कि हाँ मेरा क्या एक्सपीरियंस था. क्योंकि ट्रस्ट मी, मैंने जितना इंस्टीट्यूट्स कंपेयर किए हैं, दिल्ली, NCR, पुणे, मतलब पैन इंडिया मैंने इंस्टीट्यूट जितने कवर किए हैं, शायद ही किसी ना किसी ने रिसर्च किया होगा उतना. सो वन थिंग, आई हैव रिसर्च थाउजेंड्स ऑफ इंस्टीट्यूट्स ऑल ओवर इंडिया. And I won't take obviously kisi aur ke names and everything, but what I felt the best feature in this institute, first thing is transparency. Transparency between your students and ex-students. I went to an institute, it's in Noida, I won't take name, you guys are better judge. And maine unse wohi cheez kahi thi ki I would like to have a word with your ex-students. I would like to have a word with your current batch students ki how's their experience. या वो क्या शूट्स कर रहे हैं या उनका मार्केट क्या है. एंड सीरियसली इन अ वेरी सिंगल लाइन शी सेड द काउंसलर कि नो यू आर नॉट अलाउड टू डू दैट. आई डोंट नो वो आपको अलाउ कर दें या नहीं कर दें या क्या हो, जो भी हो मेरे को नहीं पता क्या सिस्टम हो, बट मेरे साथ ये चीज़ की थी इसीलिए मेरे को लगा कि दिस इज नॉट समथिंग विच आई वुड एवर गो फॉर. वेयर एज ऑन द सेम हैंड द वेरी नेक्स्ट डे आई केम टू डीएसपी फॉर माई काउंसलिंग और मैंने सर से बात करी थी, दीपक सर, आई स्टिल रिमेंबर माई फर्स्ट डे एट डीएसपी. सर ने मेरे को बस मुश्किल से 5 मिनट की काउंसलिंग दी थी अबाउट द प्रोस्पेक्टस कि हाँ कोर्सेज में क्या क्या होता है एंड ऑल अदर माय क्वेश्चंस. मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चंस थे कि ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, एंड ही टोल्ड मी गो टू आवर स्टूडेंट्स, दे आर शूटिंग इन द स्टूडियो, गो टू आवर स्टूडेंट्स एंड इंटरेक्ट विद देम. दीपक सर हिमसेल्फ वोंट से एनीथिंग, द स्टूडेंट्स दे आर द बेस्ट, दे हैव द बेस्ट आंसर्स टू दिस क्वेश्चन. सो आई बिलीव द ट्रांसपेरेंसी, ये चीज जो है कि हाँ आप हमारे स्टूडेंट से बात करिए, आप हमारे एक्स स्टूडेंट से बात करिए, अभी भी वी ऑल आर एक्स स्टूडेंट्स एंड वी आर गिविंग दिस मच टाइम टू यू न्यू कमर्स बिकॉज वी बिलीव दैट इंस्टीट्यूट हैज गिवन अस सो मच, तो इट्स आर मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड इट्स आर एथिक्स की हाँ हम भी इंस्टीट्यूट के लिए कुछ करें. दिस इंस्टीट्यूट हैज डेफिनेटली गिवन अस सो मच. तो ये जो एक ट्रांसपेरेंसी है बिटवीन द एक्स स्टूडेंट्स एंड स्टूडेंट्स, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट रीजन व्हाई आई चोज डीएसपी. सेकंड इंपॉर्टेंट टॉपिक इज डोंट गेट डिस्ट्रैक्टेड विद द फैंसी लाइफस्टाइल.
सो ऑब्वियसली आपके लाइफ में बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट्स मिलेंगे जहाँ आपको देख के लगेगा अरे यार इनका बहुत फैंसी स्टूडियो है, अरे इनके पास ये वाली लाइट्स हैं, अरे ये वाला कैमरा है स्टूडेंट के पास, अरे सर ये वाला यूज करते हैं. डोंट गेट डिस्ट्रैक्टेड विद दोज फैंसी थिंग्स. ट्रस्ट मी, आप कैमरा कल को कोई सा भी खरीद सकते हो. दिस इज योर मॉनेटरी एक्सपेंस, आप खुद खरीद सकते हो. आप स्टूडियो अपना कितना भी बड़ा बना सकते हो, आप बैकड्रॉप्स हजार रंग के खरीद सकते हो, लेकिन जो आप बाद में नहीं खरीद सकते हो एक इंस्टीट्यूट चूज करने के बाद इज योर फैकल्टी. सो व्हाट फैकल्टी यू आर गेटिंग एट विच इंस्टीट्यूट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. आई कुड सी सो मेनी इंस्टीट्यूट्स, उनके बहुत इतने बड़े बड़े स्टूडियोज हैं, ये है वो है, मतलब चार तरीके के स्टूडियोज हैं. एंड ट्रस्ट मी, मैं आज आपने इतने मेरे पोर्टफोलियोज देखे, इतना आई हैव डन दीज सेलिब्रिटी शूट्स, आई हैव डन सपना चौधरी का शूट इन माई सिंगल रूम, जस्ट टू लाइट्स. तो कितने ही बड़े से बड़े हो जाओ, अगर आपका काम अच्छा है, यू वोंट रिक्वायर दोज फैंसी इक्विपमेंट्स और ये वो, मेरे को बहुत बड़ा स्टूडियो चाहिए या ऐसा कुछ. मोर देन दैट, आपको लाइटिंग की नॉलेज किससे मिल रही है, वो चीज इंपॉर्टेंट है. सो चेक दैट थिंग कि फैकल्टी कौन है. ये चीज मुझे बहुत अच्छी लगी थी कि एट DSP एवरी फैकल्टी इज अ स्पेशलिस्ट ऑफ एवरी डिफरेंट जॉनर. आपका वाइल्ड लाइफ को आपको एक्सपर्ट सिखा रहे हैं, आपको फैशन एक एक्सपर्ट सिखा रहे हैं, आपको फोटो जर्नलिज्म एक एक्सपर्ट सिखा रहे हैं. सो एवरी फैकल्टी दे आर एट द एक्सपीरियंस, लाइक दे हैव द मैसिव एक्सपीरियंस इन द इंडस्ट्री एंड देन दे आर एट दैट लेवल कि उनका ब्रेड एंड बटर इज थ्रू दिस. दे आर नॉट जस्ट टीचर्स. अगेन समथिंग विच आई विटनेस्ड एट सम अदर इंस्टीट्यूट्स, देर वॉज दिस इंस्टीट्यूट, I don't remember the name of the place even, but basement में जाके था. और उसमें यही एक फर्क था कि आपको ये जज करना है कि वो हाँ आपको टीचर्स सिखा रहे हैं या प्रॉपर प्रोफेशनल फोटोग्राफर्स सिखा रहे हैं. एट DSP आई कैन गारंटी कि आपको कोई भी ये नहीं है कि वो कुछ और करता है और सिर्फ फोटोग्राफी में पैशनेट है इसलिए आपको फोटोग्राफी सिखा रहा है. दैट टीचर, दैट फैकल्टी इज अ हार्ड कोर फोटोग्राफर, एज अ हार्ड कोर फोटोग्राफी स्पेशलिस्ट ऑफ दैट जॉनरा. तो वो आपको बेस्ट गाइडेंस मिल रही है. कमिंग टू आवर नेक्स्ट पॉइंट, आई बिलीव द स्टूडेंट रिजल्ट इज द ह्यूज, आई वोंट से, मतलब आई थिंक द स्टूडेंट रिजल्ट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग एंड इज द आंसर इन इटसेल्फ कि आज की तारीख में DSP के स्टूडेंट्स कहाँ हैं. और इस चीज पे तो मैं I can challenge and now I will call out the names of the institutes. You call it, you talk of DCOP, you call of Pixels, you call of AFT, आप कोई भी टॉप इंस्टीट्यूट के दिखा दो एंड इट्स माई पर्सनल गारंटी कि मैं आपको अपने इंस्टाग्राम के DMs दिखा दूंगा कि सर प्लीज मुझे इंटर्नशिप पे रख लीजिए, उस इंस्टीट्यूट का स्टूडेंट हूं मैं. आई कैन गारंटी दोज, आई एम टेकिंग द नेम्स ऑफ दोज इंस्टीट्यूट. सो द स्टूडेंट रिजल्ट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ऑफ एनी इंस्टीट्यूट एंड इट इज द बिगेस्ट आंसर कि हाँ आपका क्यों उस इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करना चाहिए. आई बिलीव कि DSP के स्टूडेंट्स आज जिस लेवल पे हैं, आई कैन चैलेंज कि कोई और इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट्स उस लेवल पे काम कर नहीं सकते हैं. आई एम गिविंग यू एन ओपन चैलेंज. आप वाइल्ड लाइफ में कोई बेटर दिखा दो मुझे अंचित से, आप फैशन में कोई बेटर दिखा दो जो मुझसे ज्यादा काम कर रहा हो, आप फूड और वेडिंग्स में कृपाल, जतिन, डॉक्यूमेंट्री, इनसे आप कोई बेटर दिखा दो मुझे. लास्टली आई विल से द टॉप मोस्ट पॉइंट इज द गुडविल ऑफ एनी इंस्टीट्यूट. सो स्टूडेंट्स यस, फैकल्टी यस, स्टूडियो लाइटिंग नॉलेज यस, ट्रांसपेरेंसी बिटवीन द स्टूडेंट्स डन, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग द गुडविल ऑफ इंस्टीट्यूट विच इज प्रूवन बाय द इवेंट्स दैट DSP कवर्स. यू विल बी वेरी मच हैप्पी टू नो कि DSP वॉज द ऑफिशियल फोटोग्राफर फॉर वेरियस इवेंट्स लाइक पिंकथॉन विच इज अपेरेंटली इंडियाज लार्जेस्ट वुमेन मैराथन. देन देर वॉज दिस इवेंट कॉल्ड माउंटेन ड्यू गेमिंग अरीना विच इज अगेन इंडियाज लार्जेस्ट गेमिंग चैंपियनशिप एंड प्रिंस नरूला वॉज द सेलिब्रिटी गेस्ट. एंड till date we are the official filmmakers and photographers, we are associated with BSF, border security force. Do you even understand what that level is? So that is the game that DSP plays at. So I am sure I was some of helpful. Aur baki aapke kuch bhi agar doubts ho regarding this career, photography as a career, how to make a career, I am sure these guys, they are the bestest or person. आपको कुछ भी डाउट हो रिगार्डिंग एनीथिंग इन फोटोग्राफी, वी आर हेयर टू हेल्प यू एंड आई बिलीव वी वर एबल टू आंसर मेनी ऑफ योर क्वेश्चंस. स्टिल इफ देर आर एनी क्वेश्चंस एज ऑफ नाउ, वी आर नाउ ओपन टू क्वेश्चंस. यू गाइस कैन कम फॉरवर्ड एंड टेक आस्क योर क्वेश्चंस. थैंक यू.
Guys, anyone got any questions, any field related questions, specific questions about lighting, environment? वैलिड नहीं होता कभी भी कि आप एक इंस्टीट्यूट के एक्स-एलुमनाई या किसी से पूछें कि व्हाई आई शुड गो फॉर योर इंस्टीट्यूट, तो बड़े अच्छे ढंग से सर ने जवाब दिया और कॉन्फिडेंस भी सर का बड़ा जबरदस्त था जिस तरह से उन्होंने दिखाया। तो सर ये मेरा दूसरा सवाल है कि मान लीजिए मैंने कोर्स ज्वाइन कर लिया, वन ईयर का डिप्लोमा भी ज्वाइन कर लिया, उसके बाद टीम की सर क्या कितनी इम्पोर्टेंस रहती है, जैसे कि नेक्स्ट सिक्स मंथ या वन ईयर डीएसपी से करने के बाद टीम क्या बहुत इम्पोर्टेंट है इसमें, जैसे कि अगर मैं कहीं पर फोटो शूट करने जा रहा हूँ या फिर ऐसा होता है कि बस मैंने कैमरा उठाया और जाके बस फोटोज खींच ली, तो वो लाइटिंग, वो जो शेडोज वगैरह होती है, उनका कितना इम्पोर्टेंस रहता है सर बाद में करने के बाद में और ड्यूरिंग द कोर्स, की आपकी एक टीम की क्या वैल्यू रहती है? अंजित यू वांट टू आंसर? सो कैसे हेल्प करती है आपकी फोटो? बिल्डिंग अ टीम फॉर योरसेल्फ इज योर इंडिविजुअल थिंग, ओके? हाउ गुड यू आर विद पीपल इंटरेक्शन, हाउ गुड यू आर विद बिल्डिंग अ टीम, लीडिंग अ टीम और फॉलोइंग अ लीडर ऑन द टीम। सो ऑब्वियसली वी हैव पीपल हियर जिनने अपनी टीम बनाई हुई है आफ्टर देयर ग्रेजुएशन, वो लोग टीम्स आज भी टीम पे ही काम कर रहे हैं, वो लोग अपने आप पिकअप शूट करते हैं पूरा, अपने आप पूरी एडिटिंग प्रोसेसिंग, क्लाइंट को डील करना, एवरीथिंग इज ऑल इंडिविजुअल बेस्ड देयर। तो यू नीड टू फाइंड द काइंड ऑफ पीपल दैट यू लाइक, आराम से अपना इंटरेक्शन उनके साथ करो, देखो तुम्हारा कितना सिंक बैठता है उनके साथ, एंड इफ यू गाइज आर गुड विद इट देन डेफिनेटली गो फॉर द टीम थिंग, बिकॉज अगर जल्दी बढ़ना है तो टीम लेके चलो, बिकॉज एवरी वन कैन गेट सम वर्क। अगर हम तीन बंदे हैं टीम में, हम तीनों को अपने अपने सोर्सेज से वर्क आता जाएगा और हम तीनों अपने अपने सोर्सेज के वर्क पे काम करेंगे, so that way you'll also get more experience and it'll be a little faster. अकेले बंदे का मुश्किल होगा, but it's not impossible. अकेले भी काम होता है. Manas. Yeah. Adding on to that, so I started a team with my student background in DSP only. And trust me, I believe again, it's as Anchit said, it's a personal opinion. And मेरा personal opinion है कि team is very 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 important. अगर आपको आगे commercial life में अपना आगे करना है तो स्पीकिंग ऑफ जॉनरस जिसमें आपको खुद अपना आपका होल सोल यू आर डिपेंडेंट कि हाँ मेरा खुद का काम है, मेरा सब कुछ है, तो वो अलग बात है। बट इफ द जॉनरस इज वेरी मच हाईली कमर्शियल मार्केट में ही आपको काम करना है तो फिर आपको टीम की जरूरत पड़ेगी आफ्टर अ सर्टेन लेवल। तो जितना जल्दी आप टीम बना लोगे इज वेरी राइट। सेकेंड थिंग इसी में एक चीज होती है कि स्टार्टिंग में ना हमारे मन में एक डाउट्स आते हैं कि यार मेरे को 5000 का शूट आ रहा है और मैं इसमें भी अगर अपने टीममेट से शेयर करूंगा तो क्या वो बेनिफिशियल है, उस समय हमें वो 2500 रुपए बहुत बड़ी चीज लगती है। ट्रस्ट मी, आप उस समय ये चीज बिल्कुल मत सोचो कि यार मेरे को प्रॉफिट शेयरिंग करनी पड़ रही है या मेरे को एक्सपेंस शेयरिंग करनी पड़ रही है, ये सब चीजें दीज आर दी लीस्ट इंपॉर्टेंट। अभी आप जो 2500 रुपए अपने बचा रहे हो या बेसिकली आपने लेट से साल के 500000 रुपए कमाए दो लोगों ने मिलके, और ये मैं अपना एग्जांपल दे रहा हूँ खुद, मैंने साल के 500000 कमाए और मैंने 2.5 लाख अपने पार्टनर को दिए और मेरे को लगा यार 70% काम तो मैं लेके आया हूँ, मैं क्यों 2.5 लाख रुपए दे रहा हूँ। लेकिन उस समय ये चीजें बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं होती है। एट दिस एज, एट दिस स्टेज, योर टीम इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि हाँ आप उन लोगों को साथ लेके चल रहे हो। फिर अगले साल ही मेरी बिलिंग 25 लाख की थी, तो वो चीज का फर्क है कि आप आज किस क्या प्रॉफिट शेयर कर रहे हो। ये सब बहुत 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 पेटी चीजें हैं और आप बिल्कुल आगे लाइफ में याद भी नहीं करोगे कि यार मैंने 10 साल पहले 2.5 लाख रुपए का प्रॉफिट शेयर किया था। इतना ज्यादा आप कमा रहे होगे, आज आप उस लेवल पे होगे 10 साल बाद, 5 साल बाद, 4 साल बाद, जल्दी से जल्दी मैं तो चाहूंगा कि हाँ आपके अगर 1 लाख रुपए का क्लाइंट चला भी गया तो भी आपको फर्क नहीं पड़ेगा। तो डेफिनेटली फोटोग्राफी में पैसा तो खूब है, आई कैन गारंटी। फोटोग्राफर्स की रिक्वायरमेंट हमेशा होती है, चाहे छोटे लेवल पे हो, बड़े लेवल पे हो, बिहाइंड द सीन्स करने के लिए हो, प्रोडक्शन के फोटोग्राफ्स करने के लिए हो, अ फोटोग्राफर इज ऑलवेज नीडेड। इट्स जस्ट दैट तुम्हारा सर्कल क्या है, तुम्हें तुम्हारा सोर्स ऑफ वर्क कहाँ से आ रहा है। गुरमन ने पूछा है सर व्हाट अबाउट द स्कोप, सो इसीलिए हम लोग उस आंसर पे लेके आ रहे हैं कि हाउ कम दिस इज इंटरेस्टेड। तो अर्जित, आई वुड रिक्वेस्ट कि हाँ आप लोग एक बार आंसर दे दो कि व्हाट्स द स्कोप। स्कोप गुरमन हर चीज का होता है भाई, एफर्ट, मैंने क्या बोला था अभी, एक बार एफर्ट डालोगे पीपल विल अगेन स्टार्ट रिकॉग्नाइजिंग यू। तो जैसे मेरा एग्जांपल अगर मैं दूं, आई वाज जस्ट पुटिंग माय वर्क आउट देयर, आई वाजंट श्योर कि यार मेरे को कौन अब वो करेगा, पिक करेगा या कौन मुझे काम देगा, आई वाजंट डूइंग एनी ऑफ दैट। मैं अकेले वाला कर रहा था, आई वाजंट हैविंग अ बिग टीम विद मी, मैं था और मेरे फ्रेंड था और हम दो ही करते थे।
तो उसमें हम लोग ने कुछ भी वेट नहीं किया कि यार कब कोई शायद पिक कर ले। हम लोग ने 3 साल रिलीजियसली अपना काम किया है, चाहे वो फोटोग्राफ्स का हो चाहे वो वीडियो का हो। हम लोग की दिल्ली एनसीआर की डॉक्यूमेंट्री वाज टॉप 3 नॉमिनी ऑन नेचर इन फोकस अवार्ड्स, वो हमने कहाँ हम वहाँ पे कैसे पहुँचे, हमने वेट हमने सिर्फ जितने अपने व्यूज टू कवर इवेंट व्यूज टू वेडिंग बस जॉब कमाते थे, कहीं बाहर नहीं जाना, कहीं नहीं घूमना, चुपचाप वाइल्ड लाइफ। हाँ उतना अलग आगे वाला सुना है, बाकी पीछे सर दिल्ली को दिल्ली स्कूल ऑफ फोटोग्राफी की फीस की हाई क्यों है? एक सेकंड, आई आंसर दैट क्वेश्चन, बट बिफोर दैट देयर इज आल्सो वन क्वेश्चन इन द चैट बॉक्स। देयर इज दिस गेस्ट हु इज आस्किंग, आई एम अ गर्ल एंड इन लेट 20s, इंटरेस्ट इन फोटोग्राफी, हाउ कैन आई गो अबाउट इट? ओके, इन आपके क्वेश्चन में छुपा है इंटरेस्ट इज इन फोटोग्राफी। So I'll say if you are interested, then you should definitely go for it. क्योंकि interest अगर है तो फिर passion भी होगा and devotion भी धीरे धीरे हो जाएगा. And why not risk किस चीज़ में नहीं है? आप MBBS करते हो 5 साल का, not you, I'm just giving an example, कोई MBBS करता है 5 साल का, क्या उसे guarantee होती है कि वो doctor बन जाएगा या वो लाखों रुपए कमा रहा होगा? कोई इंजीनियरिंग करता है, अपने 4 साल लगाता है, आज की तारीख में कितने इंजीनियर्स हैं जो खाली बैठे हुए हैं, किसी चीज़ की गारंटी है? कोई पायलट्स है, कोविड टाइम पे देखो कितने पायलट्स ने अपनी नौकरी छोड़ी है। तो ये जो डर है ना, इस डर को तो भूल जाओ कि अरे यार फोटोग्राफी से क्या हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। गारंटी किस चीज़ में है मुझे ये बताओ? अगर गारंटी किसी चीज़ में होती तो सब लोग फिर वही नहीं कर लेते। तो गारंटी किसी चीज़ में भी नहीं है, तो ये डर तो भूल जाओ कि अब मैं लेट 20s में हो गया हूँ, आई एम इन द स्टार्टिंग ऑफ माई, अब मैं फिर से करियर स्टार्ट करूँ या ऐसा कुछ, ये चीज़ मत सोचो। वी ऑल आर इन आर लेट 20s एंड समथिंग लाइक दैट, तो ये इम्पॉर्टेंट नहीं है। एंड आज भी मैंने इसलिए मेंशन किया वी ऑल आर इन आर लेट 20s, क्योंकि हमें अगर आज भी कोई बोल देगा ना कि हाँ योर एवरीथिंग इज ओवर नाउ, यू विल हैव टू स्टार्ट फ्रॉम योर स्क्रैच, इतना ज़्यादा ओवरऑल वी हैव लर्नड एंड एक्सपीरियंसड एंड वी हैव द करेज कि वी आर रेडी टू स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच अगेन। तो ये डर कभी नहीं आना चाहिए कि अरे अब शुड आई गो फॉर इट और नॉट। इफ आई हैव इंटरेस्ट देन यू शुड डेफिनेटली गो फॉर इट। कोई और प्लीज, कृपाल और जतिन प्लीज थ्रो सम लाइट ऑन दिस। इफ देयर इज नथिंग देन वी कैन गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। एनीवन प्लीज। डर का जैसे तू बोल रहा था ना, आई विल जस्ट गिव माय एग्जांपल। Please. Before coming to photography, guys, I was doing my master's in biotech, DY Patil, Bombay. मैंने अपना biotech खत्म किया, मैंने वहाँ का work environment देखा, मेरे को करना ही नहीं है यहाँ पे काम। I left the campus interviews. मैं नहीं गया interview के लिए, मैंने job नहीं ली। I came to Delhi and जो पूरे ना why DSP? The reason why I chose DSP was because of the faculty, because I researched on all the professors here, सबका website जाके मैंने देखी, सबका work history देखी and I really liked the approach to the work. The way they explain things, that वो किस लेवल पे बैठे हैं। तो वो जो मानस ने पॉइंट बोला ना कि they are not just teachers, they are photographers, active photographers in the field. That was one thing that was very important to me. Very right. डर तो हमेशा होता है यार, रिस्क तो हर चीज का होता है। मेरे पास कोई गारंटी नहीं थी कि मैं कुछ कर लूंगा। आई स्टार्टेड माई फोटोग्राफी एट 24, लाइक आई ज्वाइन DSP व्हेन आई वाज 24. इन लास्ट 3.5 years मैं अच्छे लेवल पे आ गया हूँ। आई वुडन्ट से मैं किंग हूँ, कभी इतना वो नहीं होना कि भाई मैं किंग हूँ, हमेशा हम्बल रहना है। बट मेरे को इतना पता है कि इफ आई कैन गेट सम एब्स्ट्रैक्ट शूट की जिसकी मेरे को नॉलेज नहीं है, आई कैन स्टिल गेट ऑन टू द सेट, आई विल गो अराउंड फॉर 2-3 आवर्स, टॉक टू सम पीपल, वॉच सम फुटेज एंड आई विल गेट द आइडिया ऑफ इट। सो इट इज जस्ट द एक्सपीरियंस एंड हार्ड हेडेडनेस, कितना माइंड तुम्हारा स्ट्रांग है कि यार मेरे को नहीं आता ना, कोई बात नहीं, मैं कर लूंगा ये, यू नो, वो कॉन्फिडेंस अपने आप में होना चाहिए। Very right. The confidence and one more thing, अगर आपने बोला कि आपका interest है is in photography, so I believe उस level का एक devotion भी होगा, क्योंकि I personally quote that I am a man of results and I believe if a work has to be done, then it has to be done with no ifs and buts. अगर वो है, अगर आपके अंदर इस level का devotion है, इस level का passion है towards photography, तो I am sure you will do wonders. I am sure. Please go for it. ओके, एक और चैट आया है गुरमन का, एज माई फादर सेज दैट इन फोटोग्राफी देर इज नो स्कोप, सो डोंट गो फॉर फोटोग्राफी, बट आई एम हार्डली इन इट, हार्डली इन फोटोग्राफी, सो व्हाट शुड आई डू? माय फादर सेड द सेम थिंग एक्चुअली, सेम यार, सेम यार।
Bro, we can all relate to you. We can all relate to you. Everybody's father was not happy when they were started doing their photography journey, but now I can say for my father, he's very proud of me. Mere shows wo har jagah promote karte hain, mere jitne articles aate hain har jagah promote dad kar dete hain. Same. So, attitude will change. See, kuch bhi fix nahi hoga. Attitude hamesha change hoga. Jab tum jahan pe ho agle 5 saal mein, you'll see yourself in a completely different space and you'll say, yaar main kya kar raha tha pehle. You know, so attitude logo ka change karna is your job. You have to be so passionate and so good at your work that the world around yourself turns and says, okay, I'll let him do this work or let her do this work. They're good at it. Gurman, adding to this, I will suggest ki ye cheez dekho, meko pata hai ki main apne papa se itni zyada behas karta tha na ki main karunga, main karunga, main karunga, main ladne pe aa jata tha ki nahi meko to karna hai. To wo utna differences aur create hote hain. इट्स बेटर कि आप किसी इतना अब आप ज्यादा कन्विंस मत करो. आई एम श्योर आपने बहुत ज्यादा कन्विंस कर ही लिया होगा अपने डैड को ऑलरेडी कि नहीं नहीं करना है, करना है टाइप्स. तो इट्स बेटर कि अब आप किसी के इंडस्ट्री के स्पेशलिस्ट से उनकी बात कराओ. वी आर देयर फॉर यू एज डीएसपीआईट्स. डीएसपी इज ऑलवेज देयर फॉर एनीवन हु नीड्स एनी गाइडेंस ऑन दिस. सो इफ योर डैड वॉन्ट्स टू स्पीक टू एनी ऑफ आर फैकल्टी, एनी ऑफ द एक्स स्टूडेंट्स, एनी ऑफ द करंट बैच स्टूडेंट्स, दिस डीएसपी विल हेल्प यू कि हाँ आपकी बात कराएंगे. And we will try to not manipulate your father, but understand what he has to say and then tell him what is the actual position of photography in the market. Yeah, we have one more chat. Why DSP fee is so high? Why DSP fee is so high? ये चीज जब हम उस लेवल पे होते हैं तो बहुत जरूरी होती है. एंड ट्रस्ट मी, मेरे को आज सिर्फ 3 साल हुए हैं डीएसपी से निकले हुए और अब मैं देखता भी नहीं हूँ उस अमाउंट को. तो आई गेस एक्चुअली सर जो बिगनर्स होते हैं उनके लिए तो बिगनर्स होते हैं ना, उनको तो सोचना पड़ता है ना कि हम स्टार्टअप करने को कि 1.5 लाख काफी एक्सपेंसिव होते हैं. बिल्कुल होते हैं. मैं रही है ना वो बहुत ही एक्चुअली फाइनेंशियली सबको तोड़ा है. मतलब आपकी इंडस्ट्री भी इससे बहुत इंपैक्ट हुई है. इनफैक्ट ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जो इससे अछूता रहा. 2.5 साल में इतनी इनकम्स गिर चुकी हैं, मतलब इट्स क्रेजी. वेरी राइट, वेरी राइट. फैमिली से डिस्कस करते हैं ना सर कि मुझे सर 1.5 लाख लेना है, ये 1.5 लाख का है, तो फैमिली वाले भी मना कर देते हैं कि यार इतना महंगा क्यों है, छोटे से काम करो, क्या चीज है. वैसे वो चीज सब प्रॉब्लम होती है ना. अब ये लोग बोलते हैं कि अच्छा कैमरा लोगे तो अच्छा शूट करोगे, ये चीजें होती है, बहुत सारी चीजें. सर मेरे लिए कौन सा बिगिनर्स के लिए कौन सा DSLR बेस्ट होता है उस रेंज में, क्योंकि आगे सर इतने इक्विपमेंट्स और लगेंगे, ड्रोन लगते हैं, बहुत सी चीज लगती है, गैम्बल लगेगा, सर बहुत सी चीजें हैं जो आगे जाके कैरी करनी पड़ती है. फीस का भी जवाब दे रहा हूँ. फर्स्ट मैं तो सी आई एम तो वेरी मच प्रैक्टिकल पर्सन. मैं तो सीधा कंपेयर करता हूँ मार्केट में. मेरे को ये बताओ कि अगर आप मेरिट लिस्ट में हो तो आपको मिल जाएगा कोई अच्छा कॉलेज. इफ समवन हु इज नॉट इन मेरिट लिस्ट, उसको कहीं प्राइवेट कॉलेज में जाना है, एंड आई एम श्योर कहीं किसी प्राइवेट कॉलेज में 10-15-20-50 लाख से कम भी कुछ होने वाला है. तो अगर आप ऐसे कैलकुलेशन करोगे तो वैसी फोटोग्राफी सस्ती लगने लग जाएगी. सेकेंडली फिर हाँ कोई कुछ कह रहा है. हाँ तो स्पीकिंग ऑफ दैट पॉइंट ओनली कि हम कंपेयर क्यों नहीं करते हैं. हम देख रहे हैं कि फोटोग्राफी इज वेरी एक्सपेंसिव. वेरी राइट. आई एम नॉट डिनाइंग द फैक्ट कि फोटोग्राफी इज एक्सपेंसिव. आई एम नॉट डिनाइंग कि हाँ डीएसपी की फीस ज्यादा है और एनीथिंग लाइक दैट. आई एम बिलीविंग कि हाँ कोविड ने बहुत ज्यादा तोड़ा भी है लोगों को. एवरीथिंग इज एग्रीड. बट इफ वी कंपेयर, ट्राई टू कंपेयर कोर्सेज ना. आप कहीं MBA करने जाओगे, कौन से MBA में आपके 10-15-20 लाख से कम लगते हैं. या आप कहीं अगर आप MBBS करने जा रहे हो, इफ यू आर वर्किंग इन ऑप्टिंग फॉर प्राइवेट, आई एम श्योर कि 1 करोड़ रुपए कहीं नहीं जाता है. तो फीस तो हर जगह ही ज्यादा है. यू आर नॉट, दिस इज नॉट योर एक्सपेंस. फीस जो है दिस इज योर इन्वेस्टमेंट. आप यू आर लर्निंग समथिंग. तो फीस तो इज लाइक पढ़ाई. आप स्कूल की भी फीस देते हो, आप कॉलेज की भी फीस देते हो. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वील हैव टू रिमूव दैट यू नो माइंडसेट कि अरे यार फोटोग्राफी में 2.5 लाख रुपए लगाना, अरे ये क्या बात हो, इतना ज्यादा महंगा क्यों है ये वो. तो फोटोग्राफी इज नॉट जस्ट फोटोग्राफी. आपको सिर्फ फोटोग्राफी नहीं सिखाई जा रही, आपका करियर बनाया जा रहा है इस चीज में. इक्विपमेंट्स महंगे होंगे, उस चीज का यही सॉल्यूशन है. कि मैं तो यही चीज कहता हूँ हमेशा कि डोंट इन्वेस्ट व्हेन यू हैव द राइट अमाउंट ऑफ मनी. इन्वेस्ट
व्हेन यू नो यू विल गेट द रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट. मेरे पास आज 10 लाख रुपए हैं, मैंने कैमरा खरीद लिया, नहीं, मैंने अपना कैमरा तब जाके, अगेन माय पर्सनल स्टोरी, मैंने अपना कैमरा मैंने तब अपग्रेड किया जब मुझे पता चल गया था कि हाँ मैं ये 5 लाख रुपए अगले साल में रिकवर कर सकता हूँ. तो तब तक आप रेंट करो, थोड़ा दोस्तों से मांगो, बेग बोरो और स्टील आई वुड से, बट ट्राई टू अवॉइड एक्सपेंसेस इन दैट वे कि हाँ वो आपके एडिशनल एक्सपेंसेस ना हो. फीस एंड बेसिक इक्विपमेंट इज समथिंग जो आपका बेसिक एक्सपेंस है, आई वोंट से एक्सपेंस, बेसिक इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि ट्रस्ट मी आप साल, दो साल, तीन साल, एंड ऑन आपके ऊपर है. मेरे को एक साल लगा था रिकवर करने में 4 लाख रुपए, 5 लाख रुपए, हो सकता है आप इतने अच्छे आप 5 महीने में कर लो, और हो सकता है किसी के अंदर डिवोशन नहीं है तो वो 50 साल में भी ना कर पाए. इसका मतलब ना तो फोटोग्राफी गलत है और ना फोटोग्राफी की फीस ज्यादा है, हमारी खुद की कैपेबिलिटी है कि हम उस चीज को कैसे लेते हैं. अच्छा सर, अगर मुझे कैरी करना हो, अगर सर मुझे DSLR कैरी करना हो तो सर मेरे लिए कौन सा DSLR बेस्ट होगा? We will answer that, but Jatin has to say something in between. Jatin, please. In this webinar only, जब हम बात कर रहे थे, I landed a client for a wedding on 1/2 में, जो कि जितनी फीस थी उतने का ही अमाउंट मेरा, उतने का वेडिंग पैकेज लैंड हो चुका है. इनफैक्ट इसी टाइम पीरियड में जब हम लोग बात कर रहे थे यहाँ पर, यही तो सेइंग कि कॉस्ट पूरी होगी नहीं होगी, जस्ट मैटर ऑफ योर पेशेंस एंड हाउ मच पैशनेट यू आर अबाउट इट. लाइक अभी 2 महीने बाद हम, अब जाके आई एम गेटिंग फ्री कि हाँ चलो आई एम फ्री और आराम से घर पे बैठ पाया. अगेन आफ्टर 1 मंथ वी ऑल विल बी बिजी कि किसी के पास फोन उठाने का भी टाइम नहीं होगा. बिल्कुल, डोंट वरी अबाउट मैं इतना पैसा लगा रहा हूँ या मुझे ये इक्विपमेंट लेना पड़ेगा, जस्ट वर्क, बिकॉज आई कैन ऑनेस्टली टेल यू फ्रॉम एवरी फील्ड, फैशन, वेडिंग, एवरीथिंग, इवन इन वाइल्ड लाइफ, ब्रो देयर इज सो मच वर्क, लाइक टाइम नहीं होता, लिटरली घर वालों से मिलने का टाइम नहीं होता. मैं कल जा रहा हूँ गुजरात, मैं 23rd को आऊँगा और मैं 24th को 1 महीने के लिए नेपाल बॉर्डर जा रहा हूँ, वहाँ पर अलग फिल्म शूट होनी है, उसके बाद हैदराबाद जाना है मेरे को, पूरा अप्रैल में हैदराबाद में वहाँ पर एक फिल्म शूट होनी है. तो वर्क बहुत है, you just have to get into that circle ki kahan se work, main bola source of work kya hai tumhara, wo bahut important hai. agar acche circle mein baith rahe ho and time, agar time lagega, aisa nahi hai ki aaj tum graduate hue kal tum ekdam top ke ho jaoge. time, sir, if you have that courage, if you have that courage to spend that time and endure everything, tumhe log ghar wale, mere ko kitna bolte the yaar mere relatives sare, kya kar raha hai yaar, kuch kaam kar le, job kar le, isme lag ja, bola nahi karna hai mere ko. आज वही रिलेटिव मेरे को फोन करके बोलते हैं, भाई तेरा शो देखा यार, मजा आ गया, कैसे शूट किया बताओ, हमें स्टोरी बताओ. तो पब्लिक का परसेप्शन और माइंडसेट चेंज हो जाता है बेस्ड ऑन योर कैपेबिलिटी. लाइक आई कैन टेल यू मेरी फैमिली में मेरे रिगार्डिंग सबका परसेप्शन चेंज, तो इट्स वेरी अंकित सर, अंकित सर एक सवाल था. बोलो सर. सर ये जैसे कि इस कोर्स में मेन फोटोग्राफी है, क्योंकि मैं किसी को बोल रहा था कि आई एम गोइंग टू जॉइन फोटोग्राफी कोर्स, तो उसने मुझे छूटते ही बोला. इनफैक्ट वो ही इज अ एस्टेब्लिश्ड सिनेमेटोग्राफर, वो एल्बम्स वगैरह भी शूट करते हैं दुबई वगैरह में जाके, काफी फैन फॉलोइंग भी है उनकी. तो उन्होंने बोला कि भाई सिनेमेटोग्राफी सीख, मतलब वीडियो मेकिंग में ज्यादा करियर पैसा है आजकल, फोटोग्राफी में इतना है लेकिन इतना नहीं है. तो लेकिन आपने बोला कि आप डॉक्यूमेंट्री भी कर रहे हैं, तो ये जो वीडियोस वगैरह आपने बनानी वगैरह सीखी, वो इस कोर्स में इंक्लूड रहेगा या ये सिनेमेटोग्राफी सीखनी हो तो दैट इज अ कम्प्लीटली डिफरेंट कोर्स? वी हैव अ कोर्स ऑफ फिल्म मेकिंग जिसमें तुम्हें ये सब के बेसिक्स पूरे सिखाए जाएंगे, कैसे इक्विपमेंट कैसे वर्क करता है, फिल्म कैमरा क्या होता है, उसके ऊपर वर्क कैसे किया जाता है, शॉट कैसे बनाते हैं, एंड वो पूरा तुम्हें महीने सिखाया जाएगा, महीना या 1.5 महीना. उसके बाद आई थिंक तुम्हारा एक तुम्हें असाइनमेंट दिया जाएगा कि यू हैव टू मेक अ फुल शॉर्ट स्टोरी. सो एवरी फील्ड दैट वी डू, वेडिंग का एक फैशन वो होगा, असाइनमेंट होगा, फैशन का एक असाइनमेंट होगा, इसमें फिल्म में भी पूरा जब कोर्स तुम्हारा हो जाएगा, यू नो हाउ टू वर्क द इक्विपमेंट, यू नो व्हाट द टेक्निकल टर्म्स आर, ऐसे बहुत बेसिक चीज़ होती है टेक्निकल टर्म्स जानना, चाहे वो फोटोग्राफी हो चाहे वो फिल्म मेकिंग हो. अभी फोटोग्राफी में जैसे अपन बोलते हैं कलर जेल लेके आओ, अपन फिल्म मेकिंग में कलर जेल नहीं बोलेंगे, हम फिल्म मेकिंग में बोलेंगे CTO लेके आओ. तो दैट टेक्निकल नॉलेज इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. एक बार तुम्हारा वो पूरा सॉर्ट हो जाएगा, उसके बाद यू विल बी गिवन एन असाइनमेंट, से यू हैव 1 week or 2 weeks, यू हैव टू राइट द स्क्रिप्ट, यू गेट द स्क्रिप्ट रेड बाय द प्रोफेसर हिमसेल्फ, दे विल करेक्ट द स्क्रिप्ट एंड यू शूट अकॉर्डिंग टू द स्क्रिप्ट, 1 मिनट की, 2 मिनट की, मेकिंग ऑल दोज मूवीज विल डेफिनेटली हेल्प यू. सिनेमाटोग्राफी तो यार ऐसी चीज है, फोटोग्राफी भी इन जनरली ऐसी चीज है, जितना करो वो कम है. आज भी अगर मेरे को कोई अच्छा सीन दिख जाता है, मैं कैमरा लेके बैठ जाता हूँ, 3-3 घंटे बैठा रहा हूँ मैं. क्यों? क्योंकि यार अच्छा लग रहा है, शायद कुछ एक्शन हो जाए यहाँ पे.
वही है कि अपनी प्रैक्टिस करनी ही करनी है. अगर इवन इफ यू आर अ बिगिनर ना, तब तो मैं बोलूंगा दिन में 2 घंटे कम से कम कैमरा चलना ही चाहिए. डजंट मैटर इफ यू आर शूटिंग शिट, द ओनली थिंग यू नीड टू टेक केयर कि आज मैंने जो शूट किया है वो मेरे कल वाले शूट से बेटर है, और कल जो मैं शूट करूंगा वो मेरे आज वाले शूट से बेटर होगा. तो अपने लिए छोटे छोटे माइलस्टोन्स बनाने जरूरी है. ये नहीं होगा कि भाई मैं कल नेट जियो में बैठा हूँ, मैं वो कभी नहीं होगा. धीरे धीरे नेट जियो पे जाने का भी लेवल होते हैं, देयर स्टेप्स टू इट. ठीक है, पहले डब्ल्यू टी ऐसे करूंगा, फिर आर आई ऐसे करूंगा. टिकट बना के देख ले, टिकट 5 मिनट का तो 25,000 या 3,000 रुपए ले. ये को हम हाईलाइट बना के बस बार नहीं चाहिए हाईलाइट. कोई माथा There's this question ki any full frame DSLR insights for beginners. Budget, I think is the most important thing. पहले तो कुछ भी कैमरा लेना है तो सबसे पहले अपना बजट डिसाइड करना बहुत जरूरी है. क्योंकि कैमरा तो आपका 50,000 से लेके 50,00,000 तक का आता है. तो मेरा जो बजट है उस चीज में हमें बेस्ट लेना पड़ेगा, क्योंकि काम तो 50,000 वाला भी कर रहा है मार्केट में और काम 50,00,000 वाला भी मार्केट में ही कर रहा है. तो ऐसा नहीं है कि आपको ये कैमरा ही लेना पड़ेगा, हैजलब्लैड लेके आओ या Z7 लेके आओ तो ही आपको काम मिलेगा. यू कैन स्टार्ट विद अ बेसिक DSLR, कोई इशू नहीं है उसमें, काम तो आपको उससे भी मिल जाएगा. क्योंकि अगेन आई से एंड आई एम श्योर सब लोग इस चीज में बिलीव करेंगे कि इक्विपमेंट इज द लास्ट इंपॉर्टेंट थिंग विच इज इम्पोर्टेंट. आप पहले अपना नॉलेज बढ़ाओ, अपनी पहले टेक्निकल नॉलेज, एज अंशित मेंशन की अपनी टेक्निकल नॉलेज बढ़ाओ, अपने क्लाइंटेल्स बढ़ाओ, उसके बाद इक्विपमेंट इन्वेस्ट करना. तो अभी इक्विपमेंट इज नॉट अ बिग थिंग. वो वी विल, जब भी आप डिस्कस कर रहे होगे इस चीज को आगे सीरियसली, वी विल हेल्प यू विद दैट कि कौन सा आपके बजट में कौन सा क्या बेस्ट रहेगा डिपेंडिंग ऑन व्हाट योर स्पेसिफिक जॉनरा यू वांट टू वर्क इन. एंड सी अभी के लिए तो गाइस कोई भी कैमरा उठा लो, इट्स नॉट गोना बी अ प्रॉब्लम अभी. That... क्योंकि तुम लोग बिगिनर फेज में हो, तुम लोग कुछ भी उठा के काम कर सकते हो. क्योंकि तुम्हें कोई इतना हाई क्वालिटी में किसी कोई नहीं बोलेगा मेरे को 4K स्लो मोशन चाहिए या मेरे को लॉग चाहिए या मेरे को एस लॉग पे चाहिए, कोई नहीं पूछेगा. वो लेवल आएगा तब जब तुम ऊपर जाने लगोगे. व्हेन और तुम लोग जब उस लेवल पे बैठे होगे ना, ये सब तुम्हें ऑलरेडी पता होगा. ओके, मेरे को ये पर्पस के लिए ये कैमरा चाहिए, इस पर्पस के लिए ये कैमरा चाहिए. तो कैमरा इज नॉट रियली दैट इंपॉर्टेंट राइट नाउ. राइट नाउ इट इज मोर इम्पॉर्टेंट कि तुम लोग देखो कि इमेज बन कैसे रही है, कॉम्पोजिशन क्या है, लाइट क्या है, एलिमेंट्स क्या है फ्रेम में, एंड फ्रेम में एलिमेंट्स क्या रखने हैं क्या नहीं रखने हैं, कौन से सीन को कैसे रीड करना है. So there's lots of things for you to worry about before you worry about your camera. Abhi koi bhi camera, APS-C uthao, full frame uthao, koi itna farak nahi aane wala hai. After graduating, say 6 mahine baad, 1 saal baad, you start getting some good work. Then you will know ki, okay, agar meko event shoot karna hai, say for example, dance ka event hai. You need some high speed camera for that, high FPS camera. Then you will make your changes accordingly. Ki, okay, mere paas agle 6 mahine ka ye kaam hai, aur main agle 6 mahine mereko aisa aisa kaam aa raha hai. And this is the particular field jisme mereko lag raha hai, main achha kar raha hun. Then you start investing in specific cameras. Abhi take any camera, tumhara studio ho jayega, tumhara outdoor ho jayega, sab ho jayega. Don't be worried ki mereko 20 fps photos ka chahiye ya 100 fps slow motion chahiye. Don't be worried about that. First understand everything that has to be done with an image. How an image is formed. Not a technically formed image, but camera mein kaise image ko capture kar raha hai, jo visualize karna aur usko impactful banana jo important sabse hai. Wo. इसी चीज DSP इज द बेस्ट बेनिफिट. क्योंकि क्या होता है, हमारा फाउंडेशन कोर्स इज ऑल्सो डिवाइडेड इनटू ब्यूटिफुल ऑर्गेनाइज्ड, आई विल से देयर इज दिस फाउंडेशन एंड देन देयर इज दिस एडवांस फाउंडेशन. सो हाउ इट वर्क्स कि आपका जो फाउंडेशन है उसमें आपकी टेक्निकल नॉलेज और वो सारी बहुत चीजें स्ट्रॉन्ग की जाएंगी, आपका कैमरा बिल्कुल आपकी मसल मेमोरी बन जाएगा. एंड देन इन योर एडवांस फाउंडेशन आपकी क्रिएटिविटी एंड योर आई स्ट्रॉन्ग की जाएगी. So both your technical knowledge and your creative knowledge, both will go hand in hand. It's beautifully designed. Sir, एक और सवाल है, थोड़ा सा लंबा है, क्योंकि अब सब चैट बॉक्स में कैमरास के बारे में पूछने लग गए हैं, और आई नो कैमरा से कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा, जो नॉलेज आप लोग सिखाओगे वही मेन चीज मार्केट में काम करेगी, हेल्प करती है. करेक्ट. तो उससे आगे एक सवाल है सर, फिर से मैं वही सवाल है कि पहले मेरे मन में सवाल था कि वाई DSP, अब वो सर आपने और सर ने क्लियर कर दिया. तो सर एक सवाल है कि डिप्लोमा के बाद, डिप्लोमा तो एक जैसे हो गया कि एक पिनेकल हो गया या कि एक वो है कि बेंचमार्क है जिसमें आप सब कुछ सीख लेगा एक स्टूडेंट, लेकिन अगर वो कोई अफोर्ड नहीं कर पा रहा या उतना समय नहीं है, तो फिर आप DSP में ही कौन सा कोर्स एडवाइस करेंगे? क्योंकि मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, जैसे मानस सर ने बोला कि उन्होंने रिसर्च करा, मैं आप मानोगे नहीं, पिछले 2-3 हफ्ते से मैं जगह जगह इंस्टीट्यूट जाके वहाँ के स्टूडेंट से सब जगह बात कर रहा हूँ, वैसे ही मैंने यहाँ पे किया.
तो नाम तो नहीं लूंगा, लेकिन किसी ने मुझे सजेस्ट किया कि भाई डिप्लोमा में मत जाना, देख लो अगर कुछ ऐसा कर लो, एडवांस वाला कर लो अगर आपको थोड़ा सा समझना है, फिर किसी के साथ इंटर्न में लग जाना। और एक्चुअली मैंने कुछ प्रोफेशनल से भी बात करी जो कि वीडियो वगैरह शूट कर रहे हैं, एल्बम्स वगैरह कर रहे हैं, मतलब भी फ्रेंड के फ्रेंड थे, तो उन्होंने भी मुझे यही बोला कि अगर तुझे करना है तो बेसिक कर ले, बेसिक एडवांस कर ले, कहीं से भी कर ले, लेकिन जो तुझे काम मिलेगा ना, जो तू समझेगा काम को, वो डीएसपी के बाद भी तू वही समझेगा, फील्ड में उतना ही स्ट्रगल करना है। अभी तू 6 महीने का कर ले तब भी तेरे को उतना ही स्ट्रगल करना पड़ेगा, अगले 2 साल तो ब्रो तेरे को स्ट्रगल करनी करनी है। तो एक बार फिर से मैं वही चीज पूछ रहा हूँ, I deny this thing. मतलब अभी तक की सारी बातें ठीक थी, बट 2 साल स्ट्रगल करनी ही करनी है, ऐसा नहीं है। जरूरी नहीं, 2 साल के अंदर 10 लाख की बिलिंग कर रहा था मैं, उनमें से हूँ जिसने अपने डिप्लोमा कोर्स शुरू हुआ है और स्टार्टिंग के 2 महीने के अंदर 30,000 की बिलिंग कर दी थी। तो ये आपकी बाकी सारी बातें ठीक थी जो आप कह रहे थे, बट ये वाला पॉइंट गलत था। हाँ ठीक है, नहीं नहीं सही है। तो सर मैं ये पूछना चाहता हूँ बेसिकली कि अगर डीएसपी में कोई भी स्टूडेंट जो कि पैशनेट है और जो समझना चाहता है चीजों को, लेकिन उसका टाइम का या फिर मनी का कुछ इशू है, तो उसके बाद क्या मतलब आप क्या बोलना चाहेंगे, क्योंकि डीएसपी का ये कोर्स भी आप कर सकते हो अगर आप ये नहीं, तो वो क्या रिकमेंडेशन होगी कि डिप्लोमा के अलावा डीएसपी में अगर स्टूडेंट एनरोल करना चाहे तो किस चीज के लिए आए? डीएसपी तो एक्चुअली ऑफर्स एवरी जॉनर ऑफ फोटोग्राफी, वो तो आपको हर जॉनर का कोर्स देता है। I would suggest diploma is obviously should be the first preference. Time नहीं है या ये कुछ भी अगर ऐसा issue है तो I would say कि ये हम अभी guide नहीं कर सकते, क्योंकि we don't know about you कि आप किस genre की photo अच्छी click करते हो, हम कैसे अभी देख के बता सकते हैं, आप किस genre में ज़्यादा interested हो ये हम कैसे बता सकते हैं। तो we'll have to study those things और उसके बाद ही we'll be able to come to a conclusion कि हाँ आप ये वाला कर सकते हो, if not the diploma। बट ये चीज सही नहीं है कि इंटर्न कर लो या कुछ कर लो। यार आई बिलीव इंटर्नशिप्स इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड एवरीथिंग इज इंपॉर्टेंट, असिस्टिंग इज इंपॉर्टेंट, बट मैं उनमें से हूँ जिनका 6 महीने अपना कोर्स चल रहा था और मैं अपनी कंपनी खोल के बैठ गया था। मैंने आज तक किसी के अंदर इंटर्न नहीं किया और तो भी मैं इतना काम कर रहा हूँ, क्योंकि आई बिलीव जब मेरे को काम उठाना ही है मार्केट से तो मैं खुद किसी और के अंडर पे जाके काम करके क्या फायदा, जब मैं खुद अपने नाम से वो कर सकता हूँ। अपनी नॉलेज इतनी बढ़ाओ कि आप जब वो काम करो आपको खुद अंदर से कॉन्फिडेंस आ जाए। मेरे पास कोई क्लाइंट आता था, मैं क्यों बोलूं कि हाँ मैं किसी के अंदर इंटर्न कर रहा हूँ और कोई और काम कर रहा है उसका और मैं सिर्फ असिस्ट कर रहा हूँ उसको। मेरे को थैंक्स टू डीएसपी मैंने इतना सीख लिया था कि आई हैड कॉन्फिडेंस कि मेरे पास कोई भी शूट आ जाए मैं कर सकता हूँ, एंड दिस वॉज बिकॉज ऑफ डिप्लोमा। तो अगेन आई एम नॉट सेइंग कि डिप्लोमा बिल्कुल सही ही सही है क्योंकि वो मेरे लिए सही ही हो गया, या उसकी बात भी सही नहीं है जिस भी आपके फ्रेंड ने आपको बोला है कि वो बिल्कुल गलत है क्योंकि इंटर्न करना पड़ता है, ये करना है, असिस्ट करना है, असिस्ट करना है। दोनों के अपने अपने पर्सनल पर्सपेक्टिव्स हैं टुवर्ड्स दिस थिंग। तो आपको जो सूटेबल है यू विल हैव टू ओनली डिसाइड। स्पीकिंग द मेजोरिटी डिप्लोमा इज कंसिडर्ड एज अ बेटर ऑप्शन अगर मेजोरिटी की और उसकी बात की जाए, बाकी इट्स ऑब्वियसली योर पर्सनल चॉइस एट द एंड ऑफ द डे। So I have a question. Please. Sir, जब भी मतलब कोई भी ऐसे वेबिनार होता है उसमें नॉर्मली बात करी जाती है तो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस फोटोग्राफर जो बिल्कुल अपने आप को एस्टैब्लिश कर चुके होते हैं या फिर बिल्कुल बिगनर्स। मैं ऐसा फोटोग्राफर हूँ जो बिल्कुल इंटरमीडिएट लेवल पे आता हूँ कि मतलब मेरे को पता है मुझे काफ़ी सारी नॉलेज है फोटोग्राफी के बारे में, बट मैं काम ढूंढना चालू कर रहा हूँ। एंड अभी मैं एक तरीके से अभी तो आई एम ए स्टूडेंट, आई एम इन माई 11th standard राइट नाउ। सो मतलब मैंने थोड़ा सा काम करा है बट एवरीवन वांट्स कि ये तो छोटा है इसको इसलिए सीरियसली नहीं लिया जाता। मेरे को तो कितने सारे जॉब इंटरव्यूज में आई लॉस्ट योर वॉइस। हेलो, नेटवर्क में प्रॉब्लम आया आई थिंक इनके। अर्नब वी कांट हियर यू। हेलो, हां नाउ वी कैन। हां अब आ रही है, बोलो। मैंने काफी सारे इंटर्नशिप इंटरव्यूज में गया हूं मैं। उन्होंने मुझे उन्होंने मेरा पहले पोर्टफोलियो देखा, सब देखा, फिर उसके बाद दे सेड कि आपका काम अच्छा है, बट उन्होंने जब मैंने उनको जब अपनी एज बताई तो उन्होंने मुझे मना कर दिया जस्ट बिकॉज मैं एज। तो इसमें मैं मतलब हाँ मैं और वो भी मैं ऐसी जगह पे रहता हूँ जहाँ पे बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज भी नहीं है फोटोग्राफी को लेके। आई लिव इन जयपुर राइट नाउ। सो जयपुर पे रहते हो?
जयपुर में तो मेरे को बताओ, मेरे महीने में मेरे 10 शूट होते हैं जयपुर में। जयपुर तो भाई महीने में दो बार आना होता ही होता है। वही तो आप है ना, आप तो इतना ज्यादा काम करते, आप तो एक तरीके से आपने अपने आप को इतना एस्टैब्लिश कर लिया है, बट मैं तो अभी एक तरीके से काम ढूंढना चालू कर रहा हूँ। सो नॉर्मली जब मैं लिंक्डइन पे देखता हूँ या इंटर्नशाला पे देखता हूँ, तो वहाँ पर उस पर सिर्फ ज्वेलरी शूट्स के ऑप्शंस होते हैं, उसमें भी मैंने अप्लाई किया है, या फिर मार्बल शूट्स, मतलब मेनली प्रोडक्ट फोटोग्राफी का ही होता है। तो उसमें जब मैं अप्लाई करता हूँ, दे वांट कि तुम्हारा मुझे पोर्टफोलियो दिखाओ। अब मैंने तो आज तक मॉडल शूट्स किए हैं और स्ट्रीट शूट्स किए हैं। तो एज वाला सवाल मेरा भी है, क्योंकि मेरी एज इसकी ये 11th में है, और मैं एक्चुअली मैं 35 प्लस हूँ, तो ये एज वाला सवाल मेरा भी है। कल को मैं डिप्लोमा कर भी लेता हूँ तो मैं कहीं पे इंटरव्यू देने जाता हूँ, या फिर किसी के साथ, जैसे आपके साथ ही इंटर्न अप्लाई करता हूँ, या कहीं पे भी करता हूँ XYZ, तो ये क्या एक रहता है ऐसा कुछ कि आप तो यार क्या कर रहे थे अभी तक, अभी आप उठ के आ गए हो फोटोग्राफी में इंटरेस्ट? आई वुड लाइक टू आंसर दैट एक्चुअली। ओके, तो नहीं हो जाएगी। गुड कंपनी डज नॉट केयर व्हाट योर एज इज, दे ओनली केयर अबाउट व्हाट योर वर्क इज। राइट, जतिन वांट्स, अंचित, जतिन वांट्स टू से समथिंग। यस जतिन, प्लीज। जब मैंने डिप्लोमा किया था, आई वॉज 18 एंड 19 में आई ग्रेजुएटेड, तो ये प्रॉब्लम आई स्टार्टिंग के एक दो महीने रही, बट मेरा पोर्टफोलियो और जो कॉन्फिडेंस के साथ गया था मैं बाकी कंपनीज के पास अलग अलग, देन आई रियलाइज कि कंपनीज में नहीं करना मैंने, एंड आई स्टार्ट पिकिंग अप माय ओन क्लाइंट्स, एंड विद इन अ ईयर आई हैड नो रिग्रेट। इनफैक्ट आई एम 24 राइट नाउ, एंड मेरे क्लाइंट्स बिलीव दैट आई एम अबव 30 because of the work and portfolio I had, they are like, you are in this field for over 10 years. So that will like, ek starting ki problem hai ye, but it is not a big problem. Jaise age ka aap keh rahe the na, one of my batchmates, he was 38 jab unne mere saath the wo photography mein. Humko graduate hue 4 saal ho gaye, right now, Gurgaon mein aisa koi cafe nahi khulta, jahan pe har teesra shoot wo karte hain. फूड फोटोग्राफर, ही वॉज फर्स्ट अ ट्रैवल फोटोग्राफर, डिप्लोमा में उनको ट्रैवल किया, उनने उनको ट्रैवल की जगह फूड ज़्यादा अच्छा लगा, ही स्विच टू फूड फोटोग्राफी, एंड नाउ एवरी थर्ड रेस्टोरेंट और कैफे इन गुड़गांव इज बीइंग शॉट बाय हिम। राइट, सो एज इज नॉट रियली अ फैक्टर, इट्स ओनली द वर्क दैट यू हैव, योर कंटेंट ऑफ योर वर्क एंड द कॉन्फिडेंस दैट यू हैव इट्स इट। एज अब समथिंग दैट आई वुड लाइक टू ऐड, फर्स्ट ऑफ ऑल जो आपने कहा कि आप 16 हैं और आप 35 हैं, तो दोनों की अपनी अपनी खासियत है। एज अ क्लाइंट, मैं अगेन, इफ आई एम द क्लाइंट, मेरी पर्सनल चॉइस हो सकती है कि आई वुड चूज अ यंग टैलेंट, कि हाँ यार, ही इज जस्ट 16, इसके अंदर तो मैं इसको एक्स्ट्रा काम करवा लूंगा, ही मस्ट बी वेरी पैशनेट, ही मस्ट बी वेरी हार्ड वर्किंग और समथिंग लाइक दैट। एंड एज अ क्लाइंट मेरी ये भी चॉइस हो सकती है कि अरे, ही इज 35, दैट मीन ही इज क्वाइट एक्सपीरियंस्ड, फर्स्ट। तो ये दोनों के लिए काम है, क्लाइंट की अपनी अपनी प्रेफरेंस होती है। सेकंड, जो अर्नव आपने कहा कि आप बहुत छोटे हो, आपको लोग ये ट्रीट करते हैं, तो ये चीज़ अभी जो आपको लोग ट्रीट कर रहे हैं उसको आप लिटरली भूल जाओ, बिल्कुल मत फर्क पड़ने दो, क्योंकि ट्रस्ट मी, आप बहुत लक्की हो। हम तो, आई एम टचवुड, आई एम फीलिंग कि आप तो बहुत जल्दी इस एज में आ गए, यू आर वेरी लक्की कि हाँ, आप इस एज में इतनी जल्दी स्टार्ट कर रहे हो, तो ये चीज बहुत अच्छी है। तो डोंट फील डिसहार्टेंड कि अरे यार, ये लोग मेरी एज की वजह से मुझे काम नहीं दे रहे हैं। इट्स ओके, लीव दैट थिंग असाइड, आगे बढ़ो, प्रैक्टिस करते रहो, करते रहो, करते रहो। योर फोटो, आपको काम मिले ना मिले, दैट इज सेकेंडरी, बट योर वर्क शुड अपग्रेड डे बाय डे। जो अंचित ने बात कही कि मेरा कल का काम मेरे आज के काम से बेटर होगा, तो वो चीज करते रहो। थर्ड थिंग, जो आपने बोला, यू आर इंटरेस्टेड इन टू प्रोडक्ट फोटोग्राफी, इफ नॉट इंटरेस्टेड, आई गेट इट, आई एम कमिंग टू योर पॉइंट। You, if not interested, आपको काम ज्यादा प्रोडक्ट फोटोग्राफी का मिल रहा है, एंड योर पोर्टफोलियो इंक्लूड्स लॉट्स ऑफ फैशन एंड स्ट्रीट इमेजेस, राइट? दिस इज व्हाट यू मेंट। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से कि ठीक है, अगर आपको लग रहा है कि काम ज्यादा प्रोडक्ट में मिल रहा है, तो क्यों ना प्रोडक्ट का पोर्टफोलियो बनाया जाए। आप मॉडल्स से इंटरेक्ट करके उनका भी शूट करते हो, अगर आपको शूट ही करना है, तो आप नेचुरल लाइट में प्रोडक्ट को क्यों नहीं कर रहे हो? ट्राई मेकिंग अ प्रोडक्ट पोर्टफोलियो। और फैशन का काम भी जयपुर में, ट्रस्ट मी मेरे भाई, बहुत ज्यादा है जयपुर में। तो मेरा शायद से नेक्स्ट टू नेक्स्ट मंथ फैशन शो भी है, उसमें भी हुआ, तो स्टे इन टच, वी विल डेफिनेटली कॉल यू। एंड तो प्रोडक्ट के लिए भी काम करो, डोंट थिंक कि मैं फोटोग्राफी कर रहा हूँ तो मैं सिर्फ स्ट्रीट और फैशन ही कर सकता हूँ। अगर आपको दिख रहा है कि प्रोडक्ट में काम है, तो प्रोडक्ट का काम करके रखो। कूल। और जहां तक रही एज की बात,
ट्रस्ट मी एज अभी कुछ टाइम रहेगा, एक टाइम के बाद आपका काम बोलना शुरू हो जाएगा. अंजित ने बिल्कुल सही बोला, जतिन ने बिल्कुल सही बोला कि आपकी ओवरऑल ग्रूमिंग इतनी ज्यादा हो जाएगी कि कोई आपको 25 साल से कम समझेगा नहीं उसके बाद. सो वी हैव अ क्वेश्चन इन चैट गाइस कि गर्ल्स के लिए कैसी है इंडस्ट्री. ओके, आई गेस इट्स इट इज इट अगेन डिपेंड्स ऑन द स्पेसिफिक जॉनरा. स्टार्टिंग में इवेंट इंडस्ट्री इज थोड़ा सा टफ, नॉट बिकॉज ऑफ द क्लाइंट्स बट बिकॉज ऑफ होम स्केड्यूल. क्योंकि कई बार आपको 12-12 बजे घर आना पड़ेगा अगर आप इवेंट इंडस्ट्री में हो, कई बार आपको 12-12 एक एक दो दो बजे आना पड़ेगा, कई कई आप तो तीन चार चार दिन बाहर रहना पड़ेगा. तो इफ योर होम अलाउज यू दोज थिंग्स, इफ योर होम इज ओके विद दोज थिंग्स, देन आई डोंट थिंक देर इज अ प्रॉब्लम. इन अदर जॉनराज एज वेल ये टाइम का इशू आ सकता है थोड़ा घर वालों की तरफ से ही, बट आई डोंट थिंक क्लाइंट्स की तरफ से कोई ऐसा इशू आएगा. इन सम ऑफ द जॉनराज, जयपुर में ही मेरे को दो बार इसलिए रिजेक्ट किया था. अभी जस्ट आई रिमेंबर देयर इज दिस कंपनी कॉल्ड, इट्स अ वेरी लग्जूरियस ब्रांड कॉल्ड ट्रंक्स कंपनी, यू कैन चेक इट आउट. तो उन लोगों ने मेरे को इसलिए रिजेक्ट किया था कि वी आर लुकिंग फॉर अ गर्ल और अ फीमेल फोटोग्राफर. सो ऐसा कुछ भी नहीं है कि गर्ल्स के लिए थोड़ी मुश्किल है या ईजी है या ज्यादा है या कैसे क्या है. लड़का लड़की लिटरली दोनों बराबर ही हैं, फोटोग्राफी में भी बिल्कुल बराबर ही हैं. लेकिन अगर वही इशू ये आ सकता है कि आपके घर वाले शायद से आपको कई जगह रोकें, तो वो आपको आपका इंटरनल मैटर है, वो आपको आपके घर पे ही डिस्कस करना पड़ेगा. हाँ, इन टर्म्स ऑफ ट्रीटमेंट दोनों का ट्रीटमेंट सेम होता है. आई कैन जस्ट से कि वाइल्ड लाइफ में बस ये होता है कि अकोमोडेशन का थोड़ा इशू हो सकता है, बिकॉज कभी हम लोग अगर महीने भर के लिए जंगल में रह रहे हैं तो इट्स नॉट कम्फर्टेबल ऑलवेज, यू नो, कभी यू हैव टू डिग अप अ होल एंड डू योर स्टफ एंड कभी यू हैव टू बी बिहाइंड द बुशेस. तो बस ये थोड़ा होता है, अदरवाइज ट्रीटमेंट में कोई नहीं होता है. रिस्पेक्ट दोनों को उतनी मिलती है, हार्डवर्क दोनों एग्जैक्टली उतना ही करते हैं. वेरी राइट. एनी अदर क्वेश्चंस गाइस? गुरमन इज टाइपिंग समथिंग, सो आई एम जस्ट वेटिंग फॉर हिम टू कंप्लीट दैट सेंटेंस. क्योंकि मैं भी इतना बिजी हो गया हूँ लाइफ में और अब वो भी इतनी ज्यादा बिजी हो गई है, तो मैं उससे कल परसों यही बात कर रहा था कि और काम कैसा चल रहा है ये वो. तो ये इवन टुडे शी इज वर्किंग विद अ टीम ऑफ 4-5 पीपल और बाकी सारे मेल हैं, बट शी इज द ओनली गर्ल. एंड वो यही चीज बोल रही थी कि कुछ भी ट्रीटमेंट में फर्क नहीं होता, उल्टा हमें तो रिस्पेक्ट ज्यादा मिलती है, बेटर होता है. तो हमारे डीएसपी में भी आपको गर्ल्स फीमेल स्टूडेंट्स मिलेंगी, वो कोई इशू नहीं है. तो दे आर डूइंग इक्वली वेल, इक्वल स्ट्रगल एंड इक्वल सक्सेस एज अंचित वेरी वेल मेंशनड. ओके, सो गुरमन सेड सर एज यू से टू डिस्कस विद आवर पेरेंट्स एंड दे से कि वापस फोटोग्राफी का बकबक शुरू कर दिया. मैं फॉलो अप क्वेश्चन का वेट कर रहा हूं अब. We have Farhan in the house. Then I feel demotivated. Okay. See, sir, मैं एक क्वेश्चन पूछ सकता हूँ सर? एक मिनट, पहले हमें बस ये आंसर कर दो, फिर उसके बाद. Okay. क्या देख, convincing your parents वो personal हो सकता है, उसमें हम influence नहीं कर सकते. हम सिर्फ अगर हमसे ही बात होती है तो हम लोग सिर्फ अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे सकते हैं. जैसे आज हम लोग ऑल फोर ऑफ अस आर शेयरिंग आवर एक्सपीरियंसेस विद यू, दिस इज नॉट योर गाइडलाइन कि दिस इज एग्जैक्टली व्हाट यू हैव टू. जैसे मानस ने अपना काम अग्रेसिवली सबको पोस्ट करना शुरू किया एंड पीपल स्टार्टेड रिकॉग्नाइजिंग कि यार नहीं ये अच्छा है, इसको बुलाओ. एंड जैसे उसको मैंने क्या किया, मैंने अग्रेसिवली प्रमोट नहीं किया, मैं सिर्फ अपना काम पुर आउट कर रहा था कि भाई समबडी पिक मी अप. बट उसमें कोई टाइम नहीं था मेरे पास कि भाई आज हो जाए, 10 साल बाद हो जाए, कभी भी हो सकता था. तो आई चूज अ डिफरेंट रूट, ही चूज अ डिफरेंट रूट. इट्स ऑल अबाउट योर अप्रोच. But how your parents feel about it and how you convince your parents is completely your thing. If you have any doubts, we can talk to them, get them to the institute, show them the institute. I'll be here, I'll talk to them. But utna part wo personal hoga yaar, usme hum zyada help nahi kar payenge. Right. Yes, but someone wants to ask question. Does that answer your question? यस सर, मुझे ये पूछना था. मेरा नाम विकास है सर. मैं पूछना चाहता हूँ सर कि अभी मोबाइल फोटोग्राफी की क्या मतलब क्या चल रही है, क्योंकि आप लोग तो बहुत जगह जाते होंगे सर, आप लोग एक्सपीरियंस भी बहुत ज्यादा है. कौन सी फोटोग्राफी सर? मोबाइल फोटोग्राफी सर. मोबाइल फोटोग्राफी? यस सर. मोबाइल फोटोग्राफी में तो यार मैं इतना नहीं हूँ, तो आई कैन से मानस आई यू इन मोबाइल फोटोग्राफी? यस यस यस
ट्रस्ट मी मोबाइल फोटोग्राफी ओके तो एक सेकंड कैन यू प्लीज म्यूट योरसेल्फ सर विकास नाम है मेरा हां विकास कैन यू प्लीज म्यूट योरसेल्फ शायद से कुछ कहीं ओके सर ओके सर ओके सर आई एम इन मेट्रो दैट्स सर ओके अब हमारी फोटोग्राफी में तीन चीजें होती हैं देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन दीस थ्री फर्स्ट इज गुड फोटोग्राफ सेकंड इज गुड क्वालिटी फोटोग्राफ एंड थर्ड कम्स गुड फोटोग्राफी तो गुड फोटोग्राफ कैन ऑल्सो बी टेकन बाय अ फोन उसमें ऐसा कुछ इशू नहीं है कि यार मैं मोबाइल लेता हूँ तो मैं अच्छी फोटो खींच ही नहीं सकता हूँ नाउ कम्स द क्वेश्चन कि वाई कैमरा दैट विल प्रोवाइड यू गुड क्वालिटी फोटोग्राफ And then comes good photography. Good photography is all your knowledge, जो over the time आपकी develop होगी, उसमें camera और mobile important ही नहीं है. Good photograph, of course, can be a fluke as well, and good photography is something that you learn over the years. तो अगर आपको सोचना है कि आपको clients के लिए काम करना है या आपको अपनी photography skills develop करनी है. If you are in the phase of developing your photography skills with phone, it is okay. बट अगर आपको आगे मार्केट में काम करना है यू विल रिक्वायर अ डीएसएलआर ओके सर यस सर थैंक यू आई गॉट इट गाइस एनी अदर क्वेश्चंस बिकॉज़ आई थिंक वी शुड नाउ रैप इट देन सर आई क्वेश्चंस है तो बताओ भाई लोग यस सर सर जैसे अभी आपने बोला कि जयपुर में का मतलब प्रोडक्ट के अलावा भी फैशन में बहुत ज़्यादा काम है तो बट सर मैं जब लिंक्डइन वगैरह इन सब पे देखता हूँ तब वहाँ पे कुछ नहीं देखता लिंक्डइन पे काम नहीं मिलेगा फैशन का वो एग्जैक्टली तो मैं और किस तरीके से काम ढूंढ सकता हूँ जयपुर में अगर काम करना है फैशन में तो इंस्टाग्राम आपका बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहिए देयर इज दिस टॉप फैशन ऑर्गेनाइजर आई एम गिविंग यू द इनसाइट्स ऑफ फैशन फोटोग्राफी यू कैन थैंक मी जयपुर का एक टॉप फैशन ऑर्गेनाइजर है गौरव उससे कॉन्टैक्ट में आने की कोशिश करो आई एम श्योर वो जयपुर का टॉप फैशन ऑर्गेनाइजर है तो मेरे को पता नहीं वो कितना ज़्यादा अभी इंटरेस्ट लेगा या नहीं लेगा बट आई एम श्योर अगर आपका काम अच्छा होगा तो वो आगे बात करना चाहेगा उसमें वो जयपुर का टॉप पेजेंट करता है तो आप उससे टच में आके देख सकते हो आई कैन जस्ट हेल्प यू विद दैट नेम सर एक और सवाल था मेरे को जैसे मैं अभी मैं योगा टीचर हूँ तो ऑल्दो आई एम 35 बट आई मीन आई लुक लाइक 30 इयर्स ओल्ड क्योंकि मेरा जैसे वही फ्लेक्सिबिलिटी वगैरह अपना खाने पीने का हिसाब किताब है सर मुझे योगा फोटोग्राफी करानी है तो इसके लिए कहाँ से क्योंकि जो भी मैं अप्रोच कर रहा हूँ दे आर वेरी एक्सपेंसिव तो ऐसा कुछ है कि कहीं पे कोई प्लेटफॉर्म होता हो वहाँ जाके मैं सर्च करूँ और मेरे को कॉन्टेक्ट्स मिल जाए क्योंकि अभी मेरे को इमीडिएटली करवानी है मतलब मुझे खुद का पोर्टफोलियो बनवाना है योगा फोटोग्राफी पोर्टफोलियो बनवाना है आई वुड से अभी तो हम लर्निंग की बात कर रहे हैं तो आई वुड सजेस्ट कि सीख लो फोटोग्राफी उसके बाद खुद सेल्फ पोर्ट्रेट्स ले सकते हो क्योंकि पोर्टफोलियो बनवाना इज अ वेरी वास्ट थिंग यार कोई एक काम उल्टा 5,000 में भी कर रहा है और 50,00,000 में भी कर रहा है तो हमारा जो बजट होता है काम किसका कैसा क्या है उसमें वो एक दैट्स अ टोटली डिफरेंट अगर हम उसमें घुस गए ना तो वो बहुत लंबा खिंच जाएगा तो अभी वी आर फोकसिंग ऑन द लर्निंग पार्ट कोई ऐसा कोई आपको जहां पे जाके मैं सर्च कर पाऊं आप इंस्टाग्राम पे फोटोग्राफी आपको इंस्टा पे बहुत मिल जाएंगे बट देन अगेन आपको वही होगा कि जो क्वालिटी वर्क देंगे वो प्राइस लेंगे बिकॉज़ ऑब्वियसली वो मेहनत कर रहा है वो क्वालिटी वर्क देगा तो वो उसका प्राइस लेगा करने के लिए तैयार हूं लेकिन हो क्या रहा है कि दिल्ली में मिल रहे हैं और दिल्ली में इतना ज्यादा मतलब जो आप हिल्स में या कहीं जयपुर जैसी जगह में ऐसी जगहों पे जो फोटोज खिंचवा सकते हैं आप वो यहां पे पीछे बैकग्राउंड ही नहीं पार्क में जाके क्या खिंचवा लोगे आप पेड़ों के बीच में अब वहीं पे तो मानस ने बहुत सही बोला कि आप पहले बेसिक्स खींचो समझो उसके बाद आप खुद भी पोर्ट्रेट्स निकाल सकते हो मैं बता रहा हूँ भाई मेरे फेसबुक की जितनी फोटोज आती है सारी मेरी सेल्फ पोर्ट्रेट्स होते हैं मैं नहीं बोलता ना यार मेरी फोटो ले ले मैं अपना सीन सेट करता हूँ अपनी लाइट सेट करता ऑल्दो आई एम नॉट अ पोर्ट्रेट फोटोग्राफर आई एम नॉट अ स्टूडियो फोटोग्राफर आई एम हार्डकोर एनवायरमेंटल फिल्मेकर एंड फोटोग्राफर बट बिकॉज मेरे पास बेसिक्स मेरे स्ट्रॉन्ग है मैंने फोटो यहाँ पे पोर्ट्रेट्स पूरे अपने रिलीजियसली प्रैक्टिस किए थे मेरे टाइम पे मैं अपने पोर्ट्रेट्स खुद निकाल लेता हूँ आई डोंट नीड समवन टू गाइड मी एंड डू व्हाट आई वांट देम टू डू ओके सर अर्नव सिंह रेज द हैंड बोलो भाई अर्नव सर मैं एक्चुअली ट्रैवल फोटोग्राफी के अंदर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ सो मुझे समझ नहीं आता कि ट्रैवल फोटोग्राफी में आप करियर कैसे बनाते हैं
ट्रैवल फोटोग्राफी, मतलब एक तो होती मैगजीन्स और इस तरीके मतलब इस तरीके की, बट उसके अलावा या तो मैं या तो लोग मुझे बोलते हैं उसमें या तो फिल्म मेकिंग कर लो, बट फोटोग्राफी से स्पेसिफिकली ट्रैवल फोटोग्राफी में पैसे कमा सकते। मैं खुद एक ट्रैवल फोटोग्राफर था यार, एज इन हूँ अभी भी, मेरा इंटरेस्ट वॉज स्टार्टिंग फ्रॉम द ट्रैवल फोटोग्राफर ओनली, एंड आई वॉन्टेड टू बी एन एक्सक्लूसिव ट्रैवल फोटोग्राफर, कि मैं और चीज़ कुछ भी नहीं करूँगा। बट पहली चीज़, आई बी वेरी ऑनेस्ट एंड आई बी वेरी रूड, और अगर सोच रहे हो कि सिर्फ ट्रैवल फोटोग्राफी से काम मिल जाए तो नहीं मिलेगा। यू विल हैव टू परस्यू फोटोग्राफी एंड यू विल हैव टू परस्यू डिफरेंट जॉनराज ऑफ फोटोग्राफी, क्योंकि ट्रैवल फोटोग्राफी में स्टार्टिंग में काम बिल्कुल भी नहीं है। कम से कम 8-10 साल लग जाएंगे आपको उस लेवल पे आने के लिए कि हाँ आपका ऐसा पोर्टफोलियो होगा कि यू कैन डिमांड योर कोटेशन कि हाँ मेरे इतने एक्सपेंसेस है, मेरा ये है, मेरा वो है। तो इसलिए बाकी जॉनराज को तो आपको साथ साथ परस्यू करना ही करना पड़ेगा। बाकी ट्रैवल फोटोग्राफी की आपकी डिफरेंट डिफरेंट जॉनराज होते हैं जिसमें आप अलग अलग सेगमेंट से आप काम कर सकते हो। जैसे फोटो जर्नलिज्म इज अ पार्ट ऑफ दैट, कि हाँ आप एक अच्छे फोटो जर्नलिस्ट बन सकते हो, तो उसके बाद आप जर्नलिज्म के थ्रू आपको घूमने को मिलेगा, आप अलग अलग जगह जाके फोटो स्टोरीज शूट किया करोगे। आप एक अच्छे, आई विल से कि ट्रैवल इज समथिंग विच इज मींस कॉन्स्टेंट इन ऑल जॉनराज। अब आप एक सेकेंड गाइस, हाँ, सो नाउ मी एंड अंचित आर एट दैट लेवल कि हम लोग महीने में 25 दिन घर पे नहीं रहते हैं। अंचित टेल मी इफ आई एम रॉन्ग, आई डोंट थिंक कि आप भी महीने में 20-25 दिन से ज्यादा मतलब कम रहते होगे घर में। अंचित आर यू देयर? आई गेस कुछ सिग्नल इशू है, बट एनी वे द थिंग इज कि मैं और अंचित अभी भी महीने में 20-25 दिन बाहर ही रहते हैं। वी आर ट्रैवलिंग पैन इंडिया, वर्ल्ड वाइड, एवरीवेयर, बिकॉज वी हैव द कमांड ऑफ आर जॉनरा। तो अगर आप प्रोडक्ट फोटोग्राफी में भी आगे जा रहे हो और बहुत आगे चले गए, तो क्यों आपको देश भर से लोग नहीं बुलाएंगे कि हाँ आप हमारे यहाँ आके करो, हमारे यहाँ आके करो, हमारे यहाँ आके करो। तो अगर आप सोच रहे हो कि मेरे को ट्रैवल फोटोग्राफी करनी है, सो ट्रैवल फोटोग्राफी विच इज़ वेरी स्पेसिफिक कि नहीं मेरे को सिर्फ और सिर्फ लैंडस्केप फोटोग्राफी ही करनी है और उसी में आगे जाना है, तो वो तो आप भूल जाओ, आपको 8-10 साल से पहले कुछ भी मिलने वाला है। मैं बहुत हार्श बोल रहा हूँ क्योंकि मैं खुद इसी फील्ड में हूँ यार, आई एम हार्डकोर लैंडस्केप फोटोग्राफर, और कुछ भी नहीं है उस चीज़ में जब तक आप एक लेवल पे नहीं आ जाते। इसीलिए टू सस्टेन दैट आपको अदर जॉनराज करने ही करने पड़ेंगे, और उसके साथ साथ आपका ट्रैवल का पोर्टफोलियो बढ़ता रहेगा। आज मैं जैसे मैं बता रहा हूँ कि महीने 20 दिन बाहर रहता हूँ, तो मैं कहीं ना कहीं जाता हूँ और उसके बाद मेरे को वहाँ के उनके शॉट्स मिलते हैं। इस चीज़ में डीएसपी हैज हेल्प्ड मी अ लॉट, क्योंकि सिंस डीएसपी इज द एसोसिएटेड विद बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स एज आई मेंशनड, तो मी अंचित वी आर सो लक्की टू गो ऑन डिफरेंट डिफरेंट बॉर्डर्स पैन इंडिया। हम लोग हर महीने 15-15 दिन के लिए कहीं ना कहीं डिफरेंट बॉर्डर्स पे जाते हैं, उनके लिए फिल्म शूट करते हैं। वो लाइफ जीते हैं हम जो शायद से एक सिविलियंस कभी सोच भी नहीं सकता कि ऐसी जिंदगी होती है। तो दिस इज बिकॉज ऑफ डीएसपी, ये दिया है हमें डीएसपी ने। तो ट्रैवल अगर आप सोचो सिर्फ ट्रैवल करो तो नहीं हो पाएगा, टेक अदर थिंग्स विद यू। बाकी इज देयर एनी डाउट, एनीथिंग लेफ्ट, क्योंकि आई थिंक वी हैव क्रॉस्ड आवर लिमिट एज वेल। यस प्लीज सर, मैं तो वेडिंग फोटोग्राफी करता हूँ, बट मुझे ये प्रॉब्लम होता है ना, मेरे बहुत सारे क्लाइंट भी है, मैं सेटिस्फाई, बट मैं जब भी फोटो शूट करता हूँ जैसे कि हवन हुआ या और भी कुछ हुआ ना, तो मेरे फोटो ना बहुत सारे मतलब सेकी सेकी टाइप में आते हैं और पूरा धुमा धुमा टाइप के, तो इसका क्या सोल्यूशन है? ये टेक्निकल नॉलेज है शटर स्पीड के लिए, आई गेस अंचित इज द बेस्ट मैन। अंचित पहले तो अपना लेंस और कैमरा देखो क्लीन है कि नहीं। जी जी सर, वो तो क्लीन है, वो ब्रांड मैं अभी क्या बोलता हूँ 4-5 दिन पहले ही मैंने उसको परचेज किया है। अच्छा, तो देन इट्स योर हैंड, यू जस्ट नीड टू हैव योर सेटिंग्स प्रॉपर्ली। तेरा वो टेक्निकल में आ जाता है कि शटर स्पीड, अपर्चर, आईएसओ, मैं बोला ना फर्स्ट अंडरस्टैंड हाउ टू मेक एन इमेज। अच्छा, मैंने सारा सेटिंग में सेम। तो ब्रो देख, मैं इसलिए बोल पा रहा हूँ पूरा क्योंकि मैंने तेरा काम देखा नहीं, आई डोंट नो एग्जैक्टली व्हाट द इशू इज। हो सकता है लेंस का इशू हो, क्योंकि कितनी बार होता है लेंस फोकस करते टाइम उसका बैरल हिल जाता है तो उससे भी शेक आता है, हैंड का स्टेबिलिटी नहीं है उससे भी शेक आता है। तो शेक के साथ ना सर, एक सेकंड, शेक के साथ में ना मेरा क्या बोलता, फोटो पूरा ये जैसे हमन के टाइम में जब फोटो शूट करते हैं ना पूरा धुमा, उसको ना कटता ही नहीं है, बहुत ज्यादा उससे प्रॉब्लम होता है, फेस एकदम अजीब टाइप का दिखता है। हवन में तो धुआं आएगा ही ना, तो उस, हाँ, तो उसका कुछ सोल्यूशन सर?
एंगल चेंज करो, पिक अ डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू, एंगल अपना चेंज करो, लेंथ चेंज करो, डायमेंशन चेंज करो पूरी इमेज का। अगर मैं उस में 85 चाहे 50 mm में लगा के, और अगर उसमें क्या ऐसा लाइट में यूज करूं जो उस लाइट क्या बोलते हैं धुएं को कट कर सके? कोई लाइट नहीं कर सकती धुएं को कट, धुआं एक डिफ्यूजन फिल्टर की तरह काम करेगा जो तेरे लाइट को सॉफ्ट कर देगा, फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, अगर तू ऐसे देख रहा है कि मैं धुआं कट कर दूंगा तो वो एम्बियंस को खराब कर देगा, बिकॉज हवन में धुआं आता है, ठीक है। आई हैव डन फ्यू वेडिंग शॉट्स, तो वॉट आई यूज टू डू इज उस धुएं को क्रिएटिवली यूज करना है। एंगल ऐसा लो कि वो धुआं एक साइड पे हो, कपल एक साइड पे हो, एंड देन वो फ्रेम पूरा कॉम्प्लीमेंट हो जाए, टेकिंग इन टू कंसिडरेशन द डायरेक्शन ऑफ द स्मोक, द इंटेंसिटी ऑफ द स्मोक, कितना स्प्रेड है स्मोक का, उसके हिसाब से अपने सब्जेक्ट को प्लेस करूंगा मैं फ्रेम में, एंड देन आई टेक द शॉट। तो प्लानिंग द शॉट इज वेरी इंपॉर्टेंट। सोल्यूशन कुछ भी नहीं है ना सर भाई, अब बिना शॉट देखे तो मैं कुछ भी नहीं बता सकता। सॉल्यूशन तो होगा पक्का, बट हमें सॉल्यूशन तो 100% होता है, हर चीज का सॉल्यूशन होता है, मगर बिना देखे मैं ऐसे नहीं बता सकता, बिकॉज बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो एक शॉट में होते हैं। तो अगर अपन बोल, मानस बोल, हाँ नहीं बोल रहा, कंप्लीट करो प्लीज। हाँ तो वही था कि अनलेस आई हैव अ लुक एट द शॉट आई कांट टेल यू, बट एक बेसिक में ये बता सकता हूँ कि सबसे पहली चीज ट्राई करना चेंज योर एंगल। If you think कि smoke okay. face पे आ रहा है, couple के face पे आ रहा है, या camera के lens के ऊपर भी आ रहा है smoke, angle change करो। Camera के जी, camera के lens पे नहीं आ रहा है, but वो क्या बोलते हैं face पे और body पे ज़्यादा आ रहे हैं। हाँ तो अपना आपको angle change करने का ना, that means कि आप जहाँ से देख रहे हो उस point से धुआं ज़्यादा है। So what if तू सामने से shot okay. ले रहा है, ये couple खड़ा है एंड तू यहाँ सामने से शॉट ले रहा है, अगर तू यहाँ साइड में जाके शॉट ले लेगा तो हो सकता है कि धुआं कम हो जाए, हट जाए, या डायरेक्शन चेंज हो जाए। फोटोग्राफी एज अ करियर परस्यू करूंगा, मुझे ग्रेजुएशन भी फोटोग्राफी में ही करना है, सो उसका रिएक्शन ये आता है कि तू फोटोग्राफी तो बिना फोटोग्राफी एज अ जैसे बैचलर्स इन आर्ट्स एज अ फोटोग्राफर ऐसे होता है, सो वो करे बिना भी तो फोटोग्राफी तो कर ही सकता है, या फिर तू जर्नलिज्म कर ले उसमें भी फोटोग्राफी का एक थोड़ा सा पार्ट तो होता ही है, तो मैं उसको मतलब उसके लिए मैं एक क्या काउंटर आंसर कर सकता हूँ कि मैं फोटोग्राफी क्यों करूँ? भाई मैंने बिल्कुल स्टार्टिंग में ये चीज़ कही थी, और मैं अपने स्टूडेंट्स को भी यही चीज़ कहता हूँ कि देर इज ऑलवेज अ डिफरेंस बिटवीन अ पर्सन हु हैज जस्ट परचेज्ड अ कैमरा एंड इज डूइंग फोटोग्राफी एंड अ प्रॉपर एजुकेटेड लर्नेड फोटोग्राफर। आई एम सॉरी टू से, बट जो फोटोग्राफर बिना फोटोग्राफी सीखे जो फोटोग्राफी करते थे वो फिर वही वाले फोटोग्राफर्स हैं जिनकी अर्निंग उतनी होती है। मैं मेंशन नहीं करूंगा किसी की 5,000 होती है, किसी की 50 लाख भी होती है, और जो प्रॉपर लर्न करके एजुकेट होके वो सब कुछ कर रहे हैं तो उनकी अर्निंग भी उसी तरीके से होती है, पहली चीज। दूसरी चीज, फोटोग्राफी आप फोटोग्राफी नहीं कर रहे हो, आप उनको समझाओ मैं अपना करियर बना रहा हूँ, ऐसे तो मैं इंजीनियरिंग भी क्यों इंजीनियरिंग करूँ, वो तो मैं वो भी उसके बिना कुछ कर सकता हूँ, टेक्निकल नॉलेज कहीं से कुछ इधर से ले ली, वो कर ली, किसी इंजीनियर के साथ असिस्ट कर लिया, 2 घंटे रोज शाम को जाके बैठ जाता हूँ इंजीनियर भैया के साथ अपनी सोसाइटी के, सीखता रहूंगा उनसे। डॉक्टर MBBS क्यों करूं, किसी डॉक्टर के साथ इंटर्नशिप करना शुरू कर देता हूं। तो जब हम लोग बाकी सारी चीजें जब हम करियर की बात कर रहे हैं तो आपको प्रॉपर नॉलेज लेना फ्रॉम अ प्रॉपर एस्टीम्ड डिग्निफाइड इंस्टीट्यूट इज अ मस्ट। I would say it is a must, क्योंकि this is your career, God damn it. This is not something कि हाँ यार मैं अपना कर लेता हूँ कुछ भी करके, चलो ठीक है मैं तो अपना डॉक्टर का असिस्ट कर लिया तो मैं डॉक्टर बन जाता हूँ, मैंने फिजियोथेरेपिस्ट का असिस्ट कर लिया चलो मैं वो बन जाता हूँ, आप इसमें करियर बना रहे हो। सो आई वुड से कि आपको प्रॉपर सीखना ही पड़ेगा। This will reflect in those things. आप हमारे साथ अभी 1.5 घंटा बैठे हो ना, we are proper educated photographers. आप 2 घंटे किसी अनएजुकेटेड फोटोग्राफर के साथ बैठ जाओ जाके, आपको जो the choice of our words, the technical knowledge that we have, and the earning that we are doing, and the experience that we have got, you will see a visible difference between any of the uneducated photographer and an educated photographer. No matter कि उसको अभी सिर्फ 1 साल ही हुआ है सीखे हुए या कुछ भी होगा, उसकी technical knowledge उस सामने वाले से कई गुना ज़्यादा होगी, क्योंकि वो proper सीखा हुआ है उस चीज़ को। Anything else, guys? Before you wrap, could you like quickly summarize कि जब DSP में आए तो हम क्या चीजें, what to expect, what not to expect, और क्या-क्या चीजें ऐसी हैं जो हमें
मतलब कभी कभी प्रोएक्टिवली भी आस्क करनी चाहिए और उस चीज के लिए हमें नहीं सोचना चाहिए कि ये क्वेश्चन किसी भी क्वेश्चन के लिए सोचना चाहिए मेरे हिसाब से तो क्वेश्चन तो हमेशा देख नो मैटर हाउ मेरा एक क्वेश्चन है सर एक बार उसका आंसर कर ले आई वाज सेइंग कि रिगार्डिंग क्वेश्चंस नो क्वेश्चन इज स्टूपिड ठीक है अगर डाउट है तो क्लियर होना है आई यूज्ड टू आस्क द मोस्ट स्टूपिडेस्ट क्वेश्चंस बट देन मेरे को डाउट था मेरे को नहीं समझ में आया आई वांट टू लर्न सो दैट इज नॉट अ प्रॉब्लम आस्क एज मेनी टाइम्स एज यू वांट कोई यहां पे कोई इशू नहीं है मैं कुछ बोलूं सर लेके व्हील समराइज हां जी प्लीज दिस इज लास्ट क्वेश्चन मैं ना सर जैसा कि मैं मेरे पास बहुत जब बड़े क्लाइंट लोग आते हैं तो मैं उनको कन्विंस अच्छी तरह से नहीं कर पाता हूं सर क्योंकि थोड़ा मैं भी नर्वस हो जाता हूं क्योंकि उनके जो बात करने के तरीके मैं भी सोच थोड़ा सा नर्वस तो इसके में क्या मैं कर सकता हूं कि मैं क्लाइंट से नर्वस ना हो के टेक्निकल नॉलेज गेन करो कॉन्फिडेंस गेन करो एक्सपीरियंस गेन करो आप डीएसपी में जब अपने सीनियर्स के साथ काम करोगे ना तो आपको क्या लगता है कि वी वर बॉर्न विद दिस कॉन्फिडेंस वी वर बॉर्न विद दिस मार्केटिंग स्किल्स नो हम लोगों ने सीखा है अपने सीनियर्स से ये सारी चीजें जब हम देखते थे कि हाँ मार्केट में लोग कैसे फोटोग्राफर्स कर रहे हैं द कॉन्फिडेंस दैट यू विल गेट इज ओनली बिकॉज ऑफ दीज टू थ्री थिंग्स जो अंचित ने मेंशन करी है वेरी क्लियर अपना अपनी टेक्निकल नॉलेज आपका काम जो आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट करेगा एंड योर एक्सपीरियंस तो जितना ज्यादा आपको इन चीजों में ग्रोथ होती जाएगी उतना ज्यादा आपका लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा आज हम इसीलिए कोई भी क्वेश्चन का खटाक से एक आंखें बंद करके आंसर दे सकते हैं बिना सोचे क्योंकि वी हैव दैट लेवल ऑफ एक्सपीरियंस दैट टेक्निकल नॉलेज बिकॉज वी टुक इट फ्रॉम दैट लेवल ऑफ एक्सपीरियंस टीचर्स मैं किसी से भी नहीं ले सकता वो वाली नॉलेज की मैं उस लेवल का कॉन्फिडेंस फिर ला सकूं अपने अंदर जब मैं पास करता हूँ वन ईयर बाद तो वुड आई बी ए कंप्लीट पैकेज मतलब मेरा सवाल ये भी है थोड़ा सा दूसरे तरीके से समझाऊं कि जब कोई फोटो खींचता है तो उसमें कितना पार्ट अच्छी फोटो खींचने का पार्ट होता है और कितना पोस्ट प्रोडक्शन का काम होता है मतलब इन दोनों का लिंक कुछ होता है कि नहीं होता मतलब मैंने बहुत बार देखा कि कुछ फोटोज जो अच्छी नहीं होती या अच्छा उसमें कुछ कमी रह जाती है तो कोई प्रोफेशनल या कोई उसमें करके उसको ट्वीक कर देता है सॉफ्टवेयर में तो ये दोनों चीज का कितना वेटेज होता है और जब मैं जी और आप सेकंड पार्ट भी बोल रहे थे प्लीज सॉरी नहीं सेकंड पार्ट यही था कि सर फोटो और उसमें कितना वेटेज होता है कि फोटो खींचना और लाइटिंग वगैरह देखना सब काम कर लिया आपने उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन का कितना वेटेज होता है अगर परसेंटेज में बात की जाए और डीएसपी से कोर्स करने के बाद क्या मैं वन मैन आर्मी भी बन के काम कर सकता हूँ मतलब टीम का तो आपने जवाब दे ही दिया वो तो अंडरस्टैंडेबल है कि जल्दी बढ़ना है तो इकट्ठे चलो और नहीं तो अकेले चलो देर से जाना है तो नहीं नहीं देर से जाने की बात नहीं है अकेले भी जल्दी बढ़ सकते हो ये ऐसा नहीं है दिस इज नॉट इसे वर्सेस मैं बोला हम लोग जो भी आज बात कर रहे हैं वी जस्ट शेयरिंग अ एक्सपीरियंसेस कोई नथिंग इज रिटन इन स्टोन बिकॉज़ एवरीबॉडी गोस थ्रू देयर ओन ट्रैक ऑफ लाइन एंड एवरीबॉडी हैज देयर डिफरेंट एक्सपीरियंसेस हमारा पॉइंट ऑफ व्यू टू एवरीथिंग इज डिफरेंट बट स्टिल वी आर सक्सेसफुल बिकॉज़ वन थिंग दैट इज कॉमन इन बिटवीन इज द डीएसपी We have got that level of learning की इसीलिए हम आज उस level पे हैं। रही बात आपके question का answer, photography and editing these two things go hand in hand definitely. As a photographer हम लोग कहते हैं कि आप लोग अगर photographer हो और photo editor नहीं हो, तो try to shoot 90% in camera only, try to get the desired result 90% in camera and then leave only 10% to the editing वाला part. Second thing आपकी client की demand भी होती है कई बार कि नहीं इस तरीके का चाहिए आपके बजट कंस्ट्रेंट्स होते हैं कि हाँ मेरे को शॉट चाहिए भाई कश्मीर में इस लेवल का इस चीज का लेकिन वो चीज मेरे बजट में नहीं है तो आई हैव टू पोस्ट प्रोड्यूस थर्ड थिंग इफ आई एम नॉट इनटू जर्नलिस्टिक फोटोग्राफी इफ आई एम नॉट अ जर्नल आई डोंट शूट विद अ जर्नलिस्टिक अप्रोच इफ आई एम अ लैंडस्केप फोटोग्राफर देन आई एम शूटिंग इन अ वे कि उस लैंडस्केप को लोग देख के उनका मन करे वहां जाने का अगर मेरी एक जर्नलिस्ट की अप्रोच होती है कि हाँ उसको रियलिज्म दिखाना है और एक फोटोग्राफर की अप्रोच होती है कि उसको उस चीज की क्वालिटी बढ़ा के दिखानी है So you will have to again make sure कि आपका क्या perspective है towards that thing कि आपकी journalistic approach है या फिर आपकी कि आपको realism दिखाना है या फिर you have to enhance that thing तो these two things go hand in hand depending कि आपको किस level के काम पे कितनी level की requirement है And yes, after DSP, you will be a one-man army. क्योंकि जब मेरा production house था, तो ऐसा नहीं है कि मैंने खुद एकदम से मैं कुछ काम करता ही नहीं था. मैंने वो सारा काम, मैं weddings में बिल्कुल भी interested नहीं हूँ, but मैंने weddings खुद करी. क्योंकि आप किसी को आगे अगर team में रखोगे भी, तो भी आपको खुद आना चाहिए.
लेट्स से नीरज आपने कल को कुछ अपना स्टार्ट कर दिया और मैं आपके अंडर टीम में हूँ, तो अगर आपको पता ही नहीं होगी वो चीज जो मैं आपसे बोलता हूँ ना, वाई डिप्लोमा, इसीलिए डिप्लोमा क्योंकि आपने अपने आपने सिर्फ फैशन फोटोग्राफी सीखी और आपने एज अ प्रोडक्ट फोटोग्राफर मेरे को अपनी टीम में रख लिया, आपको पता ही नहीं है प्रोडक्ट फोटोग्राफी का एबीसी, मैं तो आपको कुछ भी घुमा सकता हूँ, इसीलिए डिप्लोमा इज इम्पोर्टेंट कि आप सीखो सब कुछ, बी अ स्पेशलिस्ट ऑफ वन थिंग एंड देन यू कैन एटलीस्ट कमांड ऑन द अदर पीपल. जैसे मैंने अपनी प्रेजेंटेशन में दिखाया था कि आई हैव द वर्टिकल्स ऑफ ऑल दीज जॉनरास, आई एम अ स्पेशलिस्ट ऑफ वन बट दैट डजंट मीन आई डोंट हैव नॉलेज ऑफ अदर थिंग्स. अंचित इज अ वाइल्ड लाइफ किंग बट दैट डजंट मीन कि अगर आप इससे वेडिंग का कोई क्वेश्चन पूछोगे तो ये नहीं बता पाएगा. इसीलिए डिप्लोमा इज इंपॉर्टेंट, यू विल डेफिनेटली बिकम अ वन मैन आर्मी और स्टार्टिंग में तो आपको वन मैन आर्मी ही बनना पड़ेगा. कोई स्टार्टिंग में आपको 50 लोगों की टीम नहीं आ जाएगी कि हाँ आपके पास लाइटमैन होगा अपना, आपके पास एडिटर होगा अपना, आपके पास प्लान करने वाला अपना होगा, सब कुछ आपको खुद ही करना पड़ेगा और सब कुछ आप खुद कर पाओगे क्योंकि डीएसपी के बाद हमने भी खुद ही किया है सबने. वही सर वही पूछना चाह रहा था कि ये ना हो कि मैं कोर्स के बाद मेरे को एक एडिटर को पे करना पड़े. नहीं नहीं नहीं, हमने एडिटिंग भी सीखी है डीएसपी में, वी हैव लर्नड ए टू जी, आप फोटोग्राफी का पी से लेके वाई तक यू विल लर्न एवरीथिंग. थैंक यू सो मच अमेजिंग गाइस. एनी अदर क्वेश्चंस, एनी डाउट्स, एनीथिंग एल्स? आई गेस वी शुड जस्ट कॉल दीपक सर. गुड, ओके, दैट वाज ग्रेट गाइस, होप तुम लोगों को कुछ हेल्प हुई हो. आई एम श्योर कहीं ना कहीं किसी ना किसी को हेल्प हुई होगी जिसकी भी जो रिस्पेक्टिव फील्ड में जिसको इंटरेस्ट था. ठीक है, बाकी जस्ट टेक केयर गाइस एंड जो भी इंटरेस्टेड है जस्ट गिव योर डिटेल्स और गिव अ कॉल टू डीएसपी एंड टॉक अकॉर्डिंगली टू दीपक सर. अगर कोई भी डाउट होगा तो लेट अस नो, हम लोग हैं यहाँ पे. एंड हाँ, पेरेंट्स का कन्विंसिंग हम नहीं कर सकते भाई. पेरेंट्स की कन्विंसिंग तुम्हें खुद देखनी पड़ेगी. हम लोग सिर्फ अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे सकते हैं कि वी आर डूइंग वेरी वेल एंड इट्स नॉट लाइक यू डोंट हैव एनी स्कोप इन एनी फॉर्म. ऐसा भी नहीं है कि वाइल्ड लाइफ में भी स्कोप नहीं है, स्कोप बहुत है. वाइल्ड लाइफ में मेहनत भी बहुत है, मगर तो अगर मैं 16 घंटे बिना पानी के बैठना है तो बैठना है, कीचड़ में लेटना है 16 घंटे तो लेटना है, कुछ नहीं हो सकता उसका ऑल्टरनेटिव. तो इफ यू हैव योर हार्ट एंड इफ यू सेट योर हार्ट एंड हेड टू इट, यू विल गेट देयर. हर चीज होती है, जस्ट दैट अपने आप पर कॉन्फिडेंस रखो एंड बी पैशनेट अबाउट व्हाट यू डू, दैट्स ऑल. लेट द वर्ल्ड से व्हाटएवर यू वांट, वंस यू एट दैट लेवल नोबडी इज गोना केयर. राइट, ऑलराइट, चलो, ऑल द बेस्ट गाइस, गुड बाय गाइस, हैव अ गुड डे, टेक केयर.